أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صلوات على محمد وعلى اله اسلام اور میڈیا کے حوالے سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور اس سلسلے کی آج دوسری نشست آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اسلام اور میڈیا کے حوالے سے جو گفتگو ہم نے کی اس گفتگو کو ہم نے مختلف مراحل میں تقسیم کیا تھا, جس میں سب سے پہلے مقدمہ یعنی وہ کیا حالات و واقعات تھے کہ جن پر غور و تفکر کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچا گیا کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں, جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں, وہ کسی خاص مقصد اور سازش کے تحت ہمیں دکھلایا اور بتلایا جا رہا ہے, اور نہ چاہتے ہوئے بھی ہم ایسی دلدل, ایسی کھائی اور خندق میں گرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں کہ جو دین اور دنیاوی دونوں اعتبار سے تباہ کن ہے. مراحل جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیے تھے وہ 6 مراحل تھے. آج اس 6 مراحل میں 7ویں مرحلے کا اضافہ ہو گیا ہے, یعنی ہماری جو گفتگو نقصانات پہ ختم ہوئی تھی اصولاً آج گفتگو ہماری ذمہ داری سے شروع ہونا چاہیے تھی, لیکن اس سے پہلے گناہان ٹی وی کے حوالے سے ایک سرخی کا اضافہ کیا گیا ہے اور واضح طور پہ دو ٹوک برملا کچھ گناہوں کا تذکرہ کیا جائے گا کہ جو ٹی وی کے حوالے سے ہم تک پہنچ رہے ہیں اور ہم ان کو نہ چاہتے ہوئے بھی کاپی کر رہے ہیں. اس کے بعد ان گناہوں کے اثرات, ان گناہوں کو کرنے کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات سے کس طرح بچایا جائے, ان گناہوں سے کس طرح بچایا جائے ٹی وی دیکھتے ہوئے یا نہ دیکھنے کے لیے کون سی احتیاطی تدابیر اور اسباب مہیا کیے جائیں گھر کے اندر, خود اپنی ذات کے حد تک, وہ انشاءاللہ تذکرہ ابھی آگے آئے گا. چنانچہ پانچواں مرحلہ جو ہمارا پچھلی مرتبہ ختم ہوا تھا, اس کے بعد ایک 6ٹے مرحلے کا اضافہ ہے یعنی گناہانی ٹی وی. ایک صلوات پڑھ رہے محمد والے ہو سکتا ہے گناہانے ٹی وی کے حوالے سے آپ تھوڑا سا کنفیوز ہوں کہ ہم نے گناہانے کبیرہ اور گناہانے صغیرہ کی اصطلاحات تو سنی ہیں, گناہانے ٹی وی کہاں سے آ گئے؟ تو یوں سمجھ لیجئے وہ تمام گناہانے کبیرہ یا صغیرہ جو ٹی وی کی وساطت سے ہم تک پہنچتے ہیں اور ٹی وی کے وسیلے سے ہم ان میں مبتلا ہوتے ہیں, ان کو گناہانے ٹی وی کی ہیڈ لائن یا مرحلے کے تحت جمع کر دیا گیا ہے. یوں تو آیت اللہ دستِ غیب نے اپنی کتاب گناہانِ کبیرہ میں جو روایتیں جمع کی ہیں اس کے مطابق 700 تک گناہانِ کبیرہ کی ایک طویل فہرست موجود ہے. اب ظاہر سی بات ہے وہ تمام گناہ جو ہے ان کی تفصیل میں جانا ہمارا مقصد نہیں, اور کم از کم وہ گناہان جو کہ خود آیت اللہ دستِ غیب نے اپنی کتاب میں درج کر دیے ہیں اگر آپ ان کی فہرست اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا, احساس ہوگا کہ اس میں شاید ہی کوئی گناہ ہو جو انسان ٹی وی کی وساطت سے بالواسطہ یا بلا واسطہ اپنی ذات میں زہر کی صورت میں نہیں گھول رہا. مثلا خبروں یا ٹاک شوز کو لے لیجئے, جو گناہ خبروں اور ٹاک شوز کی وساطت سے ہم تک پہنچ رہے ہیں اس میں جھوٹ, جھوٹی گواہی, فتنہ, ناامیدی, قنوطیت اور بے خوفی شامل ہیں. جھوٹ کے حوالے سے آپ کو معلوم ہے کہ مغربی میڈیا کی تقلید کرتا ہوا مقامی یا پاکستانی میڈیا جس طرح خبروں کو نشر کرتا ہے, اور یہ بھی پہلے آپ کو بتلا دیا گیا تھا کہ
AF, Reuters और दीगर एजेंसीज जो हैं और चैनल CNN, BBC, ये सब यहूद व नसारा के कब्ज़े में हैं, और हमारे अखबार और टी वी चैनल्स कमोवेश इन्हीं एजेंसीज के थ्रू खबरें बाय करते हैं, ख़रीदते हैं। अब जाहिर सी बात है, ये चैनल्स और ये एजेंसीज कभी नहीं चाहेंगी कि वो खबरें सुर्खियों में आएँ, लोगों की नोके ज़बाँ पर आएँ कि जो उनकी मुखालफत में जाती हैं या जिससे उनको नुकसान का अंदेशा है। इतना झूठ बोलो कि लोग उसको सच समझें, इसके हवाले से चंद मिसालें पहले आपके सामने पेश की गई कि झूठ जब तक सच साबित नहीं हो जाता, कम से कम उस वक्त तक उस मौके से फ़ायदा उठाया जाए। जिस तरह इराक के केमिकल वेपन्स के हवाले से झूठ बोला गया, जब तक इस झूठ का उगदा खुला और बातिल का इस्तेमाल का राज फाश हुआ, उस वक्त तक बातिल ने अपना काम कर दिया, सद्दाम को फांसी हो गई और बातिल जो है वो अमेरिका पर काबिज़ हो गया। ओक्लाहोमा बम ब्लास्ट 1995 में जो हुआ, लंदन के गार्जियन अखबार ने खबर लगाई इन द नेम ऑफ अल्लाह, यानी ये बम का धमाका मुसलमानों ने किया है। उसके बाद 220 मुसलमानों पर अटैक्स हुए, जितने लोग ओक्लाहोमा बम ब्लास्ट में नहीं मरे थे उतने लोग इन अटैक्स की सूरत में मर गए। बाद में पता चला कि ये बम धमाका एक ईसाई ने करवाया था। टीवी में, खबरों में, टॉक शोज़ में जिस तरह सियासतदान अपनी अदाकारी करते हैं और जिस तरह अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ाम को झूठा साबित करते हैं, यानी दोनों अफराद बैठे हुए हैं, एक उसके हक में और एक उसके की मुखालफत में बोल रहा होता है। अब जाहिर सी बात है कि एक आदमी जो है उसमें से झूठा होगा। मौला अली का कौल है कि जब दो दावतों की तरफ बुलाया जाए तो उसमें से एक दावत बातिल होती है, दो मुख्तलिफ दावतों की तरफ जिसे कहते हैं दावत दी जाए तो उसमें से एक दावत बातिल होती है, गलत होती है। लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि टीवी के टॉक शोज़ में और न्यूज़ के लम्हात में जब इन शख्सियात को बुलाया जाता है तो किस तरह वो कसम खा के और बरमला इसका इजहार करके कि हम बेगुनाह हैं, झूठ को सच साबित करने की कोशिश करते हैं। फिर टीवी इस मौके से फ़ायदा उठाता है, इस झूठ को या किसी भी वाक़े को फितने में तब्दील कर देता है। यानी टीवी का ये मोटो है और ख़ुद मगरिब का भी कि अगर फ़ैसला ना हो पाए या इंसानी जहन उस फैसले को कबूल करने की इस्तेआद ना रखता हो तो उस झूठ को फितने में तब्दील कर दो, कन्फ्यूज़ कर दो आवाम को कि वो समझ ना पाए ये क्या है। अब जो अपनी अपनी अकल हिदायत इल्मियत की बुनियाद पर उससे जो भी समेटे, हम यही कहेंगे कि ये आपने अपने तौर पर परसीव किया है, समझा है, ये हमारा मकसद नहीं था। तो ये वो झूठ के जिसका जो है प्रचार मीडिया पे किया जाता है, जिसके बारे में मौला फरमा चुके हैं कि याद रखो हक और बातिल के दरमियान चार अंगुष्ट का फासला होता है, चार उंगलियों का फासला है, नहजुल बलागा की हदीस। और ख़ुद हमारे 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के तमाम बुराइयों की कोठरी का जो ताला है उसकी चाबी झूठ है। यानी एक कोठरी में तमाम बुराइयां जमा की जाएं, उस पर ताला लगा दिया जाए और उन बुराइयों को हासिल करने वाला उस ताले की चाबी ढूंढे और उस ताले की चाबी झूठ है, और फिर वो उन बुराइयों पर, जिसे कहते हैं कि उन बुराइयों को हासिल कर सकता है, उनको अपनी ज़िंदगी में एक लाजमी हिस्से के तौर पे अपना सकता है। खुद रसूलुल्लाह के पास एक शख्स आया और कहने लगा कि मुझे कोई एक नसीहत कीजिए। रसूलुल्लाह ने कहा कि तुम अपनी ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोलना। और जब वो गया, जब भी किसी गुनाह का इरादा करता तो रसूलुल्लाह की यह हदीस, यह नसीहत उसके आड़े आ जाती कि अगर मैं दोबारा गया और रसूलुल्लाह ने पूछा तो मैं रसूलुल्लाह को क्या जवाब दूँगा। चुनाचा एक एक करके वो तमाम गुनाह छोड़ता चला गया और बिलाखिर तमाम गुनाह छोड़कर रसूलुल्लाह की ज़ियारत
کے لیے پہنچا اور سرخ رو فتح یاب ہو کر پہنچا کہ میں تمام گناہ جو ہے وہ چھوڑ چکا ہوں. اس جھوٹ سے بچنے کی خاطر, اس جھوٹ سے بچنے کے وسیلے سے. ایک اور چیز جو میڈیا پھیلا رہا ہے اس حوالے سے کہ دیکھیں اصولاً تو یہ ہونا چاہیے کہ جو واقعات و حادثات ہمارے آس پاس پیش آ رہے ہیں اس کی اسلامک انٹرپریٹیشن ہو, یعنی اسلامی پوائنٹ آف ویو سے لوگوں کو بتلایا جائے کہ جو واقعہ ہو رہا ہے, یہ حادثہ ہوا ہے, اس کی کیا وجوہات یا تعویلات ہیں. مثلاً جاپان کا زلزلہ, اس کی تفصیلات لوگوں کو ازبر ہیں, کتنے ریئیکٹر پہ تھا, کس جگہ آیا, اس کے بعد کس شہر کے ایچ بی پلانٹ میں, ایچ بی ڈیوائس میں سوراخ ہوا اور تابکاری یا ریڈیشنز جو ہیں وہ لیک آؤٹ ہوئیں اور اس کے اثرات مثلاً امریکہ اور پاکستان تک پہنچ رہے ہیں, وغیرہ وغیرہ. کتنے لوگ مر گئے, کتنی عمارتیں تباہ ہو گئیں, کتنی گاڑیاں بہ گئیں. لیکن کبھی کسی میڈیا نے یہ تفصیل بتانے کی کوشش کی کہ یہ زلزلہ کیوں آیا. مطلب بڑی آرام سے ہم سائنٹیفک لاجک پیش کر دیتے ہیں کہ جاپان اس ایک ایسی پٹی پر ہے کہ جہاں پر ارتھ کویک زیادہ آتے ہیں, تو وہاں پہ زمین کے اندر موجود جو لیئرز ہیں وہ آپس میں سلائڈ اوور کرتی ہیں, ٹکراتی ہیں, زلزلے آتے ہیں. حالانکہ اس کی توجیہ ایک عالم دین نے یوں بھی پیش کی کہ جاپان وہ ملک ہے کہ جہاں پر سب سے زیادہ اس وقت زناکاری, موسیقی اور لواطت کا گناہ عام ہے. اور یہ کہا گیا ہے, روایتوں میں آیا ہے کہ جب علل اعلان گناہ ہونے لگے تو زلزلوں, طوفانوں, اللہ کی, جسے کہتے ہیں اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. یعنی علل اعلان گناہ ہونے کے بعد اور پوری قوم کی قوم اس گناہ میں ملوث ہو جائے اور پھر بھی اس میں عذاب نہ آئے تو بہت تعجب کی بات ہے. تو جاپان میں اگر زلزلہ آ رہا ہے تو یہ تعجب کی بات نہیں ہے, نہ آنا تعجب کی بات ہے. تو اب دیکھیے اس واقعے کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ کبھی بھی کوئی چینل نہیں کرے گا. اگر وہ چینل کرے گا تو ظاہر سی بات اس پہ ایک مہر لگ جائے گی, ٹھپا لگ جائے گا. تو ہمیں چاہیے کہ ہمارے پاس جو علم موجود ہے, جو مذہب موجود ہے, قرآن موجود ہے, طالبات اہل بیت موجود ہیں, کہ اس کے پوائنٹ آف ویو سے دنیا پہ نگاہ ڈالے. اور ہمارا یہ عقیدہ ہے, یہ ہمارا ایمان ہے کہ دنیا میں ہونے والا کوئی واقعہ ایسا نہیں کہ جس کی خبر خود اہل بیت نے ہمیں نہ دی ہو, جس کا اشارہ قرآن میں نہ کیا گیا ہو, چاہے وہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے منسوب ہو وہ واقعہ یا قیامت تک, بلکہ آدم علیہ السلام سے پہلے اور قیامت کے بعد کے واقعات, یعنی جنت دوزخ, وہ بھی ہمارے قرآن اور تعلیمات اہل بیت میں موجود ہیں. تو یہ کیوں کر ممکن ہے کہ ایک چھوٹا سا واقعہ یا ایک بڑا سا واقعہ کہیں موجود ہو, اس کی کوئی اسلامک انٹرپریٹیشن یا اسلامی مفہوم, اسلامی تعبیر, عبرت, کوئی جسے کہتے ہیں کہ نصیحت اس میں پوشیدہ نہ ہو. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں ہونے والے حادثات, سیاسی ابتری کی فقط منظر کشی پیش کر دی جاتی ہے, منظر پیش کر دیا جاتا ہے, پس منظر نہیں بتایا جاتا کہ اگر حسنی مبارک جو ہے وہ اپنی تخت تاج بادشاہی سے ہٹا ہے تو اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں, اگر قذافی پہ اس وقت جو ہے مشکل وقت ہے تو قذافی نے کون سا ایسا بڑا گناہ کیا ہے, یا پورا مشرق وسطیٰ جس کرب سے گزر رہا ہے اس کے پیچھے کیا صورتحال ہے. ایک ناامیدی کی کیفیت لوگوں کے سامنے پیش کر دی جاتی ہے, بلکہ لوگوں کو ڈرایا بھی جاتا ہے کہ اگر ایسا کچھ پاکستان میں ہو گیا تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیا ہوگا. ٹی وی پہ بہت سارے ٹاک شوز بھی آئے. اگر ہم صرف یہ دیکھ لیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے تو بہت ساری چیزیں واضح ہو جاتی ہیں. دیکھیے خطرات, خوف, اندیشے تو بہت سارے ہیں جو لاحق ہو سکتے ہیں, لیکن ایک وہ مومن جو حقیقی طور پر امام کے ظہور کا منتظر ہو, اس کے لیے تمام تر اندیشوں اور خوف کے باوجود ایک ننی سی کرن ضرور پھوٹتی ہے امید کی, کہ یہ وہی حادثات و واقعات ہیں جن کی اطلاع روایتوں میں موجود ہے اور ہمیں بتلا دیا گیا ہے کہ امام کے ظہور کی غیر حتمی علامات میں زلزلوں کی کثرت شامل ہے.
तो जहाँ जलजला आता है वहाँ पर एक खौफ की लहर जहन में दिल में दौड़ती है, लेकिन उसके साथ एक उम्मीद की किरण भी फूटती है कि अब शायद इमाम का ज़हूर यकीनन बहुत करीब है। तो इस किस्म की खबरें, इस किस्म के मफहूमात, ताबीरात ये मीडिया आपको नहीं देगा। हाँ, इसमें एक बात हम बताते चलें कि अगर इंसान के अंदर नाउम्मीदी की कैफियत पैदा हो तो हमारे चौथे इमाम इमाम ज़ैनुलाब्दीन अलैहिस्सलाम ने ऐसे नाउम्मीदी को जायज़ करार दिया है कि इंसान अपनी नेकियों की कमियों और गुनाहों की ज़्यादती की वजह से नाउम्मीदी में मुब्तला हो। यानी हकीकी मोमिन उसको कहा गया है कि जिसके दिल में नाउम्मीदी और उम्मीद दोनों जमा हो, और उम्मीद नाउम्मीदी पे गालिब हो। अगर नाउम्मीदी इस वजह से है कि मेरे गुनाह ज़्यादा हैं, नेकियाँ कम हैं, पता नहीं मैं बख्शा जाऊँ कि नहीं और अल्लाह मुझे नहीं बख्शेगा वगैरह वगैरह, उम्मीद के साथ, तो ये जायज़ है। लेकिन नाउम्मीदी ये रखना कि अल्लाह कुछ नहीं करेगा, जो कुछ है वो इंसानों के हाथ में है, ताकतवर हुकूमतें ताकतें ये सब कुछ कर रही हैं। जब हेटी में जलजला आया था कुछ अर्से पहले तो इंग्लैंड के एक प्रोफेसर ने कहा था, एक आर्टिकल लिखा था बीबीसी पे, वेयर इज़ गॉड, कहाँ है खुदा। हेटी पे इतना बड़ा जलजला आया और खुदा अगर है तो क्या कर रहा है। जिस तरह मुसलमान, जिस तरह गैर मुस्लिम, हर इंसान हेटी की तरफ मुतवज्जह हुआ हुआ है और उनके नुकसानात को दूर करने की कोशिश कर रहा है, तो ये काम तो खुदा को करना चाहिए सबसे पहले, क्योंकि वो खालिक है। अगर खुदा है, बस उसने पूरा आर्टिकल लिखा और आखिर में लिखा साबित हुआ कि खुदा नहीं है, तो लोग इस तरह भी आप देखें दुनिया में होने वाले हादसात और वाकयात से सबक लेके उल्टा जो है वो मुतनफ़र हो जाते हैं। जैसे कुरान के बारे में कहा गया कि इसमें हिदायत भी है और गुमराही भी है, जो हिदायत चाहता है वो हिदायत ले लेता है और जो गुमराही चाहता है वो गुमराही ले लेता है। जब ये नाउम्मीदी खुनूतियत में तब्दील हो जाए तो उससे भी बड़ा गुनाह बन जाती है। खुनूतियत ये है कि अल्लाह ताला से बदगुमानी। अच्छा, देखने को, लिखने को, सुनने को, पढ़ने को ये लफ्ज़ बड़ा आम सा लगता, बड़ा जिसे कहते हैं लर्जा तारी कर देता है, लेकिन इस गुनाह में हर दूसरा शख्स मुलव्वस है कि अल्लाह ने तो हमारे पड़ोसियों को खूब दिया, ना नमाज़ पढ़ते हैं, ना पर्दा करते हैं, ना नमाज़ें पढ़ते हैं, ना मजलिसों में नज़र आते हैं, और हमको कुछ नहीं दिया। अल्लाह चाहता ही नहीं है कि हम जो है खुश हों, अल्लाह चाहता ही नहीं है कि हमारे रोज़गार में इजाफ़ा हो। तो ये जो कुनूतियत तारी हो जाती है, और बहुत सारे लोग भी आपको नज़र आएंगे उसमें, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, कुछ बुज़ुर्ग असरात भी, बल्कि ज़्यादा शामिल हैं बुज़ुर्ग अफराद, कि भैया हमने ज़िंदगी गुजार ली, ये मुल्क, ये दुनिया, आस पास के हालात ऐसे ही रहेंगे, बहुत कोशिश कर ली, कुछ नहीं होगा। तो ये नाउम्मीदी और कुनूतियत ये क्या कहते हैं, ये गुनाह कबीरा में से है। ये तमाम मराहिल जिनसे अल्लाह ताला हमें गुजार रहा है लिखे जा चुके हैं। अब इसमें ये कहना कि ये अल्लाह के बस में नहीं है, नाउज़ बिल्लाह, या अल्लाह नहीं चाहता कि अदालत हो, अगर अल्लाह नहीं चाहता कि अदालत हो तो एक आदिल शख्स को पूरी दुनिया की इमामत क्यों देता और उसके ज़हूर के इंतज़ार के लिए क्यों कहता। तो ये वो कुनूतियत है जो मीडिया हमारे अंदर पैदा कर रहा है। अच्छा, इसके बाद एक और चीज़ जो आपने अक्सर नोट की होगी वो है बेखौफी। अगर कोई शख्स, कोई मजहबी रहनुमा ख़बरों में, टॉक शो में किसी वाक़े की इस्लामी इंटरप्रटेशन दे दे और इस्लामी ताबीर फ़राहम कर दे, वजूहात या इल्लत बयान कर दे, तो नौज़ बिल्ला उसका मजाक उड़ाया जाता है। यानी इतनी बेखौफी आम हो चुकी है कि हम मगरबी जिसे कहते हैं नक्शे कदम पर, इस्तेमार के नक्शे कदम पर चल पड़े कि हमें नऊज़ बिल्लाह खुदा की ज़रूरत नहीं है, हम खुद मैनेज कर लेंगे अपनी सियासियात, माशियात, माशरतियात, तमाम मसाइल हम खुद मैनेज करने की सलाहियत रखते हैं, हमें खुदा की ज़रूरत नहीं है। अगर सूरह नहल आयत नंबर 61 में अल्लाह फरमाता है, अगर खुदा अपने बंदों की नाफरमानियों की गिरफ्त करता तो रुए ज़मीन पर किसी एक जानदार को बाकी ना छोड़ता, मगर वो तो एक मुकर्रर वक्त तक उनको मोहलत देता है। खुद अपनी ज़ात पर, अपनी ज़िंदगी पर, अपनी सामान हयात पर निगाह डालिए, क्या कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा कि आपने
कोई ना कोई गुनाह ना किया हो, कोई ऐसा दिन बतला दीजिए कि जिसमें कोई गुनाह आपसे सरजद ना हुआ हो। जहाँ तक अल्लाह की बात कर रहे हैं हम कि अल्लाह मोहलत दे रहा है गुनाहगारों को, तो सबसे पहले वो मोहलत आपको दे रहा है, आपको अपनी फिक्र करनी चाहिए। और आपकी अगर पकड़ या हमारी अगर पकड़ करना चाहता अल्लाह ताला, तो आपसे बहुत पहले हमको अजाब में मुब्तला करके इस दार फ़ानी से रुखसत कर चुका होता। तो अपने लिए तो आप मोहलत मांग रहे हैं और दूसरों के लिए मोहलत आपको गवारा नहीं। तो ये जान लीजिए कि अल्लाह ताला अगर पकड़ने पे आए तो महशर अभी बर्पा कर दे, उसके लिए मसला नहीं है। लेकिन रोज़े महशर एक मुअय्यन दिन है जो उसी वक्त बर्पा होगा कि जब उसको मुकर्रर और मुअय्यन कर दिया गया है खुदा की तरफ से, जिसके बारे में किसी को नहीं मालूम। तो ये कहना है कि खुदा जो है वो नहीं चाहता, खुदा जो है वो नेकोकारों को गलबा नहीं देना चाहता, नाऊज़ बिल्लाह बदगुमानी है, कुनूतियत और नाउमीदी है। अच्छा, इसमें एक और बात याद रख लीजिए, इमला और इस्तदराज। इमला यानी मोहलत देना, इस्तदराज यानी मोहलत देकर नेमतों का इजाफा करके एकदम से उसको अजाब में मुब्तला कर देना। ये जितने भी इमला यानी फ़कत मोहलत देना, आपने गुनाह किया अल्लाह ने आपको कोई अजाब नहीं भेजा, उसको कहते हैं इमला देना, मोहलत देना। और इस्तदराज क्या है कि ना सिर्फ मोहलत देना बल्कि नेमतों का इजाफा करना और फिर उसको अपनी अजाब में लपेट लेना। ये जितने भी मशरक़ वस्ती के या पाकिस्तान के आप देख लें, हमारे जो हुक्मरान गुजरे हैं मशरक़ वस्ती में खसूसी तौर पे 25-25 साल, हम यहाँ 4 साल किसी हुकूमत को बर्दाश्त नहीं करते, वहाँ पे जो है वो 25 साल 30 साल जो है एक शख्स हुक्मरान बना बैठा है। ख़ुद बहरीन में जो हुक्मरान ख़ानदान है वो 250 साल से हुक्मरानी कर रहा है। ये क्या है? इमला और इस्तदराज। और यकीन जानिए, अगर अल्लाह आपके किसी गुनाह, आपके किसी ख़ता, आपकी किसी लग्जश पर आपको कोई तकलीफ़ देता है, तो ये एक वार्निंग है आपके लिए कि देखो तुम अल्लाह के नेक बंदे हो, अगर तुमने ऐसा किया तो ऐसा भुगतना पड़ेगा और ये नुकसान होगा। और दूसरी तरफ ये खुशखबरी है कि मैं अल्लाह का महबूब बंदा हूँ, अल्लाह नहीं चाहता कि मैं थोड़ी सी भी लफ्जिश या गुनाह में मुलव्वस हूँ, फौरन मुझे वार्न कर देता है। अंबिया को तरके औला पर जो बड़ी बड़ी नाऊज़ बिल्लाह जिसे कहता है कि सज़ाएँ दी गई, तो वो क्या है? क्योंकि वो अल्लाह के महबूब बंदे थे, इसलिए अल्लाह को गवारा नहीं था कि वो थोड़ी सी भी जिसे कहते हैं लफ्जिश या ख़ता या तरके औला से काम ले। तो अगर हुक्मरानों को किसी शख्स को मोहलत दे रहा है अल्लाह फस्क व फजूर के बावजूद, तो समझ लीजिए हकीकत में वो खताकार है, गुनाहगार है और अल्लाह का नापसंदीदा बंदा है। और अगर आपको एक मामूली सी खता पे पकड़ कर रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप अल्लाह ताला के नेकुकार बंदे हैं। पर ये वो गुनाह हैं, ये वो खराबियां हैं जो खबरें और टॉक शो हमारे माहौल में, हमारी ज़ात में जो है एक जहर की सूरत में पैदा कर रहे हैं। झूठ, झूठी की गवाही, फितना, नाउमीदी, कुनूतियत और बेखौफी। अच्छा, इसमें बहरहाल एक बात याद रख लें फितने के हवाले से कि इस वक्त टीवी जो है वो बॉक्स ऑफ लाइज और बॉक्स ऑफ फितना जिसे कहते हैं, कि जिसके बारे में आप कंफ्यूज हो, समझ ना सकें कि ये सही है या गलत है, हक में है या बातिल है, नेकी है या गुनाह है। तो इसके बारे में जो कहा गया है वो यही कि इससे एहतियात करो, इससे बचो, जिसके बारे में तुम फैसला ना कर सको। और इस वक्त जो सबसे बड़ा मोमिनों के लिए मुश्किल मरहला है वो गुनाह से बचना नहीं बल्कि फितनों से बचना है। क्योंकि गुनाह को गुनाह समझना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। टीवी जिस तरह मौसिकी को, फहाशी को एक आम सा नॉर्म बना के पेश कर रहा है, और नमाज, रोज़ा या दाढ़ी या हिजाब को एक्सट्रीमिज़म कि जिसे कहते हैं कि जामे या लिबास पहना रहा है, उस हवाले से गुनाह जो है वो कन्फ्यूजन में, फितने में तब्दील हो गया है, और नेकी जो है वो एक्सट्रीमिज़म में बदल चुकी है। इसके बाद ख़बरों से भी जो बाजी ले जाता हुआ प्रोग्राम या प्रोग्रामात हैं वो हैं ड्रामे। ड्रामे पहले ज़माने में जब टीवी ईजाद नहीं हुआ था तो लाइव हुआ करते थे, और अभी भी लाइव होते हैं कि स्टेज पर बाकायदा इसको परफॉर्म किया जाता है।
और लोग जो हैं उससे लुत्फ़ानंदोज़ होते हैं। लेकिन वो ड्रामा क्या होता है, यूँ समझ लीजिए कि हर किस्म की बेहसी, बदनामी, ज़िल्लत, गुनाह जो है वो उसमें मौजूद होता है। ड्रामे के हवाले से बदनज़री जो पहला इम्पैक्ट, पहला इम्प्रेशन ड्रामे देखकर पड़ता है वो है बदनज़री। बदनज़री का गुनाह सबसे पहले आदमी हासिल करता है टीवी की शक्ल या टीवी के ड्रामे को देखकर। बेहिजाबी जिस तरह आम है वो अज़र मिन शम्स है। ज़िना तो दूर की बात, ज़िना के लवाजमात जिस तरह पेश किए जाते हैं, गैर शरई मोहब्बत को इबादत की सूरत बनाकर पेश किया जाता है कि अगर किसी ने इस मोहब्बत में अपना हिस्सा नहीं डाला तो गोया वो पैदा ही नहीं हुआ। स्टेटस की दौड़ में हराम और सूद खाने का अमल, बैंकों के इश्तहारात इतने आम हो गए हैं कि आदमी के लिए ये फैसला करना मुश्किल हो गया है कि ये एक आम नौकरी है या हराम। सुवेजन सास बहू के ड्रामों में या ख़ानदानी अफेयर्स में जिस तरह दिखाए जाते हैं, कीना परवरी लिए हुए बच्चे बूढ़े हो जाते हैं लेकिन इंतकाम का जज्बा उनके दिलों में मौजूदा रहता है। गीबत, चुगलखोरी और उसके बाद बजाय इसके कि अल्लाह से मदद तलब की जाए, शैतान मलून से मदद तलब की जाती है। जादू टोना उसके तरीक़ेकार सिखाए जाते हैं। मकर फरेब और उसके बाद गुनाहों पर बज़िद रहना और बेखौफ़ी सिखाई जाती है। और ये बतलाया जाता है कि लीगल और इलीगल की ज़्यादा अहमियत है, कानूनी और गैर कानूनी काम की, गुनाह और नेकी की कोई अहमियत नहीं है। अगर हुकूमत की तरफ से कानून इस बात की इजाज़त देता है तो ठीक है, आप कीजिए, अगर नहीं देता तो फिर डरिए ना कीजिए। यानी अल्लाह के बंदों से डरना तो ज़रूरी है लेकिन ख़ुद अल्लाह से डरना ज़रूरी नहीं है। वालिदैन की नाफरमानी, हर नौजवान को वालिदैन की नाफरमानी करते हुए दिखाया जाता है और इतना ज़्यादा ये रोल मॉडल के तौर पर आम हो चुका है कि अब खुद हर नौजवान ये समझता है कि शायद मैं गुनहगार हूँ और मैं पैदा ही इसीलिए हुआ हूँ कि जवानी में कम से कम जवानी में गुनाह करूँ, और अगर मैंने जवानी बग़ैर गुनाह के गुजार दी तो गोया बहुत बड़ा गुनाह किया। हमारे यहाँ है कि जवानी की इबादत अंबिया की सुन्नत है और यहाँ उल्टा दिखाया जा रहा है कि जब तक नौजवान गुनाह ना करें उनको नौजवान कहना नौजवानी की तौहीन है। हसद, तहकीर मोमिन जिस तरह हकारत से पेश आया जाता है, मकर फरेब, ये तमाम चीज़ें ड्रामों में मौजूद हैं। इन तमाम गुनाहों को तफसील से देखना, गुफ्तगू करना एक बड़ा मुश्किल अमर है। ख़ुद एक एक दर्स चाहिए एक एक गुनाह पर गुफ्तगू करने के लिए। फ़कत बदनज़री के हवाले से आप देख लें कि कितनी सख्त रिवायत है कि शहवत अंगेज़ निगाह से देखना ऐसा ही है जैसे उसने 60 मरतबा अली को कत्ल किया। यानी अगर कोई शख्स किसी नामहरम पे शहवत की निगाह डाले तो ऐसा ही है जैसे 60 टाइम्स उसने नाउज़ुबिल्लाह मौला अली को कत्ल किया। अच्छा, अमूमन ख़वातीन इससे दामन बचा लेती हैं और ये कहती हैं कि तो मर्दों का खासा है, मर्दों का गुनाह है, हमारा इससे क्या ताल्लुक, मर्द औरत में शहवत अंगेज़ निगाह डालते हैं, औरतें नहीं डालती। ऐसा नहीं है, दोनों ही को इस बात से बचने की कोशिश किया गई, तलकीन की गई है। खुद रसूलुल्लाह के घर में एक सहाबी आए जो नाबीना थे, इब्ने मकतूम, तो रसूलुल्लाह ने वहाँ मौजूद दो अज़वाज मुतहिरात उम्मे सलमा और जनाब मैमूना को ये कहा कि तुम लोग अंदर चली जाओ। जब उन्होंने कहा ये सहाबी तो नाबीना है, तो रसूलुल्लाह ने कहा कि तुम तो नाबीना नहीं। यानी जहाँ मर्दों को एहतियात करनी है वहाँ औरतों को भी एहतियात करनी है। ठीक है, जिस तरह औरतों पर पर्दा वाजिब है उस तरह का पर्दा मर्दों पे नहीं, लेकिन नज़रों की हिफाजत की तलकीन और ताकीद दोनों को की गई है। खुद कुरान में सूरह नूर आयत नंबर 30 में खुदा फरमाता है, ए रसूल ईमानदार औरतों से भी कह दीजिए कि वो भी अपनी निगाहों को नीचे रखें। उससे पहले मर्द मोमिनीन की बात हुई और फिर कहा गया फौरन जताने के लिए कि औरतें ये ना समझें कि वो इस गुनाह से मुस्तशना हैं, वो मर्दों पर शहवत अंगेज़ निगाह नहीं डाल सकती फौरन। अच्छा, ये भी मुफस्सरीन ने बड़ी अच्छी तवज्जो दिलाई है कि देखें ये इतनी
हया वाली बात है कि अल्लाह ताला बिला वास्ता डायरेक्टली मोमिनीन से नहीं कह रहा। यानी फ़र्ज़ कर लें आपका कोई भाई बहन कोई रिश्तेदार किसी इस किस्म के गुनाह में मुलव्वस है, आप ख़ुद उससे कहते हुए शर्माते हैं, तो आप किसी दूसरे शख्स से कहते हैं कि भाई इसको समझा लो कि आइंदा ये ऐसी हरकत ना करे। तो इतना हया वाला काम है कि अल्लाह ताला डायरेक्टली मोमिनीन से नहीं कह रहा बल्कि रसूल से कहलवा रहा है कि तुम कह दो मोमिनों से और मोमिनीन से मोमिनात से कि वो अपनी निगाहों को नीचे रखें। और जहाँ तक हिजाब की बात है तो फ़क़त ये देख लीजिए कि बेहिजाबी तो हकीकत में गुनाह है और सब पे आया है अज़र मिन शम्स है, लेकिन ख़ुद हिजाब में इस तरह निकलना कि आपके हिजाब में इस्तेमाल होने वाले कपड़े स्कार्फ कोट चादर इतनी शोक या नुमाया ना हो कि लोगों को मुतवज्जा करें, ये ज़रूरी है। फुरूए काफ़ी की रिवायत है कि औरतों के लिए ये मुनासिब नहीं कि घर से निकलते हुए अपने लिबास को नुमाया करें। यहाँ ये नहीं कहा जा रहा है कि औरतों के लिए ये मुनासिब नहीं कि घर से निकलते हुए बेहिजाब निकले, नहीं, जो वो कपड़े इस्तेमाल कर रही हैं हिजाब ही के लिए क्यों ना हो, कलर्ड स्कार्फ या तंग कोट या शोख चादर कि जो लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मुतवज्जो करे तवज्जो अपनी तरफ करे, वो भी मुनासिब नहीं है एक औरत के लिए चाहे जाके बेहिजाबी। जिना के बारे में कहा गया है कि आँखों का भी जिना होता है, कानों का भी जिना होता है, हाथों का भी जिना होता है, पैरों का भी जिना होता है, दिल का भी जिना होता है। फ़क़त जिना ही नहीं है, जिना के बहुत सारे लवाजमात हैं, बहुत सारे मुकदमात हैं, बहुत सारे गुनाहों के बारे में कहा गया है कि चोरी ना करो, झूठ ना बोलो, वालिदैन की नाफरमानी ना करो वगैरह वगैरह। लेकिन जब जिना की बात आई तो क्या कहा गया, ला तक़रबुज़ ज़िना, कि जिना के करीब भी ना फटको। तो गोया टीवी एक ऐसा आला है कि जो आपको जिना के करीब लेके जा रहा है, इसके करीब भी ना फटकिए, या अगर फटक रहे हैं तो इस तरह का रवैया अख्तियार कीजिए कि ये आपको जिना की तरफ ना ले जाए बल्कि सिरात मुस्तकीम की तरफ ले जाए, जिसकी अभी तफसीलात आगे आएंगी। अच्छा, लोगों को जब ये गुफ्तगू ये तफसील बताई जाए तो बड़े आराम से हंस के कह देते हैं। मतलब एक ज़माने में डिश आम नहीं थी, जब लोगों ने ख़रीदनी शुरू की तो लोगों को मना किया गया तो वो ये जुमला कहा करते थे, अरे भाई हम अपने लिए थोड़ी बल्कि बीवी बच्चों के लिए ख़रीद रहे हैं, उनकी ज़िंदगी अब तो हम तो अपनी ज़िंदगी गुजार चुके हैं। इसी तरह आजकल बड़े बूढ़ों को कहा जाए या साहिब औलाद अफराद को कहा जाए कि भाई ये प्रोग्राम देखना मुनासिब नहीं है, या अगर कम अज़ कम अगर आप देख भी रहे हों और आपको यकीन है कि इस प्रोग्राम से आपका इखलाक तबाह नहीं होगा तो कम अज़ कम अपने बच्चों को अपने साथ लेके ना बैठें। ये आजकल एक बहुत कॉमन प्रैक्टिस हो गई है और लोग जो है इस पर बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते, कि बहुत सारे ड्रामे ऐसे हैं जिनको जो आप बैठ के देख रहे होते हैं, हो सकता है वो बड़े बूढ़ों के लिए मुनासिब हो लेकिन बच्चों के लिए मुनासिब नहीं होते, तो बेहतर है कि उनको ना बैठने दिया जाए या ऐसे वक्त में टीवी ना खोला जाए कि वो आपके साथ बैठे हुए हों। और जब ये कहा जाए तो लोग हंस के कह देते नहीं बेटे को शौक़ है इस ड्रामे में, एक किरदार है जो हंसता हंसाता है वो उसको देखने के लिए बैठा है। अच्छा, ड्रामे में वो हंसने हंसाने वाला मजाहिया किरदार डाला ही इसीलिए गया है, उस कॉमेडियन को इसीलिए डाला गया है कि इस कॉमेडियन को देखने के लिए बच्चे बैठेंगे, और जब बच्चे बैठेंगे तो उनके कच्चे जहन दूसरे मनाजर भी देखेंगे। अब ये तो नहीं हो सकता कि बच्चा जो दूसरे मनाजिर के वक्त उठ के चला जाए और जब वो मजाहिया किरदार आए तो वो आ जाए, और इस बात की क्या जिसे कहते हैं कि ज़मानत कि जब वो मजाहिया किरदार मौजूद हो तो उसके मुकाबले में कोई ऐसा किरदार मौजूद ना हो कि जिसको देखना जायज़ हो, बेहतर हो, ऐसे लिबास में मौजूद ना हो मसलन। तो कहने का मकसद ये लोग क्या कहते हैं कि भाई हमने तो जो है वो अपनी ज़िंदगी गुजार ली, बच्चे हैं बच्चियाँ हैं शौक़ है चलो पूरा करने दो। तो ये कहना सरासर नाइंसाफ़ी है। बदबخت इंसान कहा गया है उस शख्स को कि जो अपनी दुनिया की खातिर आखिरत को बर्बाद कर डाले, और बदबخت तरीन सुपरलेटिव डिग्री यानी सबसे ज़्यादा बदबخت वो है जो दूसरों की ज़िंदगी के लिए दूसरों की दुनिया के लिए अपनी आखिरत बेच डाले। देखें, अगर आप दुनिया के फ़ायदे के लिए दुनिया की लज्जत के लिए चंद पैसों के लिए जो आपको मिल रहे हैं जो आपकी जेब में जाएंगे अपनी आखिरत तबाह कर रहे हैं,
गलत है, सरासर गलत है, लेकिन किसी हद तक समझ में आने वाली बात है कि नकद आपको पसंद है, एक चीज़ आपके सामने है, सर्टन है, आप उसको हासिल कर रहे हैं, एक चीज़ आपकी नज़रों के सामने नहीं है, मरने के बाद मिलेगी, उसको आप कबूल नहीं कर रहे। चलो आपको कुछ तो मिला, आपने हराम खा लिया, 2, 4 साल, 10, 20, 25 साल की ज़िंदगी अच्छी गुजर गई, आखिरत आपकी जहन्नम में। लेकिन एक शख्स जो अपनी नहीं बल्कि लोगों की दुनिया बनाने की खातिर, ड्रामा फिल्मों में क्या दिखाया जाता है कि एक हीरो हीरोइन के लिए ख़ुदकुशी कर रहा है, एक हीरोइन हीरो के लिए अपने घर बार को छोड़ के जा रही है, तो क्या है दूसरों के लिए कुर्बानी देना। और का जब ये पूछा जाए, जब इस पर इस्तफसार किया जाए, बासपुर्स की जाए, तो शेर पढ़ दिया जाता है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इताअत के लिए कुछ कम न थे कर रो बयां। कि अल्लाह की इताअत के लिए फरिश्ते मौजूद थे, इंसानों को पैदा ही इसलिए किया गया है कि वो एक दूसरे से मोहब्बत करें, तो जब पैदा ही इसलिए किया गया है कि एक दूसरे से मोहब्बत करें, तो आदम अलैहिस्सलाम को क्यों पैदा किया, उस वक्त तो कोई इंसान नहीं था। हालांकि खुदा वाज़ेह तौर पर कह रहा है वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि अल्लाह ने तम जिनों और इंसानों को इसलिए पैदा किया है कि वो हमारी इबादत करें। ये अलग बात कि अल्लाह की इबादत का रास्ता लोगों की मोहब्बतों से होकर गुजरता है। बीवी की, जिसे कहते हैं कि खिदमत, खुदा की रज़ा पर मुतनज होती है। शौहर की किफालत खुदा की रज़ा हासिल करने में ममदूद मुआविन होती है। तो बदबख्त तरीन इंसान जो है वो है कि जो दूसरों के फ़ायदे के लिए अपनी आखरत बेच डाले, यानी उसको ना दुनिया में कुछ मिला और ना आखरत में कुछ मिला। अब आइए टीवी कमर्शियल्स की तरफ। एक ज़माने में कमर्शियल जब आते थे तो लोग उठकर अपनी सीट से चले जाते थे, ख़वातीन जो है वो चाय बनाने, हांडी चूल्हा देखने या बच्चे को सलाने के लिए, कि चलो जब इश्तहार ख़त्म होगा तो हम वापस आ जाएंगे। मर्द हजरात जो हैं वो सहन में सिगरेट सुलगाने, और बच्चे गली में चले जाते थे, जब कमर्शियल ख़त्म होते तो वापस आ जाते थे। अब ये होता है कमर्शियल देखने के लिए लोग बैठते हैं और प्रोग्राम देखने के लिए कम बैठते हैं। इतना अट्रैक्टिव बना दिया गया है, यानी चाय में डाले जाने वाला दूध का इश्तहार इस तरह दिखाया जा रहा है किसी फिल्म की शूटिंग हो रही है। मतलब पूरा बाकायदा जिसे कहते हैं कि धमाल हो रहा है, और अजीब अफसोस के साथ कहना पड़ता है अगर आपको कमर्शियल दिखाने हैं तो इस तरह के दिखाएं कि जिसमें लोगों को फ़ायदा हो। मसलन बताया जाएगा कि ये जो दूध है ये दूसरे दूध से क्यों कर मुफीद है, इसमें कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं जाए जो दूसरों में नहीं है, इसकी कीमत कम क्यों है, या आपको ये कहाँ से मिल सकता है, वगैरह वगैरह, वजह इसके कि आप बच्चों लफंगों को, फसको फजूर में मुलविस लोगों को, फनकारों को हिलते जुलते हुए मौसीकी की थाप पर रक्स करते हुए दिखाएं और उस बुनियाद पर दूध को, चाय को, बिस्किट को बेचें। ये कहीं का जिसे कहते हैं कि मंतकी तौर पे भी ये बात जिसे कहते हैं कबूल करने के काबिल नहीं है कि फ़कत एक अदाकार, एक फ़नकार, एक सेलिब्रिटी की बुनियाद पर मैं कोई प्रोडक्ट ख़रीदूँ। मौसीकी जिसके बारे में कहा गया है कि आखिरी ज़माने की निशानियों में से है कि मौसीकी के आलात लोग अपनी जेबों में लेके घूमेंगे। MP3 क्या है? ऐसा डिवाइस है जो आप अपनी जेब में रख सकते हैं, अपने पर्स में रख सकते हैं। मोबाइल के अंदर FM रेडियो का ऑप्शन क्या है? इसी रिवायत की तफसीर है। और फिर आगे कहा गया है कि कोई मना करने वाला नहीं होगा, यानी इतना आम हो चुका होगा कि मना करने वाला भी शर्माएगा, कितनी छोटी सी बात के लिए मना करो। हालांकि इतनी बड़ी बात है कि जिसके बारे में कहा गया है कि जब दज्जाल आएगा तो उसके दो बड़े हथियारों में से एक बड़ा हथियार मौसीकी होगा। मौसीकी के बारे में कहा गया है कि जिस घर में 40 दिन तक मौसीकी सुनी जाती है उस घर के लोग इतने बेहया हो जाते हैं कि उस घर के साथ कोई भी बेशर्मी की बात की जाए तो उनको वो गवारा होती है। कि जो हम कहते हैं ना कि हम मजलिसों में जाते हैं दिल ही नहीं लगता, दर सुनते हैं इनकलाब ही नहीं आता, कुरान पढ़ते हैं अजीब दिल जो है उगता जाता है, अहादीस सुनते हैं समझ में नहीं आता, इसलिए कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे गुनाह हैं दानिस्ता गैर दानिस्ता जिनमें हम मुलव्वस हैं और जिसकी वजह से एक हिजाब हमारे और अल्लाह के दरमियान पैदा हो गया है। यानी आप देखें मोबाइल से डायल करें नंबर और बात ही नहीं हो पाती, क्यों? बीच में क्रॉस टॉक हो जाती है, बीच में लाइन डिस्कनेक्ट हो जाती है। क्यों डिस्कनेक्ट हो रही है? क्योंकि आप खुद अपने तौर पर गिलासतों में लुथड़े हुए हैं।
एक बर्तन जब तक खाली ना हो उसमें कोई मशरूब नहीं भरा जा सकता, एक कतरा खून काफ़ी है उसमें डाले जाने वाले मशरूब को नजिस करने के लिए। तो अपने दिलों से इन गुनाहों को निकालें, दिल की शकावत, दिल को शकी और पत्थर दिल, संग दिल इंसान जिसे कहते हैं, को बनाने के लिए मौसीकी एक बहुत बड़ा गुनाह समझा गया है कि जो लोग मौसीकी सुनते हैं उनके दिल पत्थर के हो जाते हैं, सख्त हो जाते हैं, जिन पे कोई बात असर नहीं करती। फजील जो है वो हमारे छठे इमाम के सहाबी थे, और डाकू थे, बहुत सारी रिवायतें उनसे मनकूल हैं, और वो डाकू थे अपने ज़माने में। पहले एक दीवार फलांग रहे थे कि कुरान की ये आयत उनके कान में पड़ी कि क्या ईमान वालों के लिए वो वक्त नहीं आया कि वो उनके दिल हमारी आयतों को सुनकर पिघल जाएं। तो फ़ौरन उनके मुंह से निकला, क्यों नहीं आ गया है, और फिर वो बदल गए और इतना बदले कि लोग आज उनको इमाम के सहाबी कहते हैं। लफ्ज़ डाकू जो है उनकी तौहीन शुमार होता है, और पूरी उम्र जो है वो हरम में गुजार दी। आशूर के दिन सुबह उनका हरम में इंतकाल हुआ। तो क्यों कि ठीक है ऐसे गुनाहों में मुलव्वस ना दें, तो कम से कम गुनाह करें तो कम से कम गुनाहों में एक चॉइस भी रखें कि कुछ ऐसे गुनाह तो नहीं कर रहे कि जिसने हमारे दुआओं को रोका हुआ है, जिसने हमारी इबादतों को मुस्तजाब होने से रोका हुआ है, मकबूल होने से रोका हुआ है, जिसने हमें नेकियों से रोका हुआ है। टीवी पे आने वाले इश्तहारात सुई से लेकर हवाई जहाज़ तक इस तरह दिखाए जाते हैं कि जैसे शायद आपको उसकी ज़रूरत हो, और सबसे ज़्यादा उसी की ज़रूरत हो। एक ज़माने में एक मशहूर मकौला था कि ज़रूरत ईजाद की माँ है, यानी कोई चीज़ उसी वक्त ईजाद होती है जब आपको उसकी ज़रूरत पड़ती है। अब क्या है, ईजाद पहले हो जाती है क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन का दौर है, सनती दौर है। अब उसी ईजाद को इस्तेमाल करने के लिए क्या किया जाए, उसकी ज़रूरत पैदा की जाती है। आपने देखा कि जो टेट्रापैक मिल्क आते हैं, अब लोग अपने अपने मोहल्ले की दुकानों से दूध लिया करते थे, उनके दूध वाले बंधे होते थे, और उनके अब्बा और दादा के ज़माने से बंधे हुए थे वो दूध वाले, यानी दूध वाले का बाप और उसका बाप, और बड़ा ट्रस्टेबल एक रिलेशनशिप था। टेट्रापैक वालों ने आगे एक ऐड दिया, और इस तरह का ऐड दिया कि लोग मुतनफ़र हो गए दूध वालों से, यानी टेट्रापैक मिल्क जो है वो आ चुका था मार्केट में, ज़रूरत नहीं थी। तो ज़रूरत को पैदा करने के लिए लोगों के जहनों में शकों को शुबहात डाले गए कि ये जो दूध आप पी रहे हैं ये जरासीम से भरपूर है, टीबी के जरासीम है इसमें, अब ये दूध पीजिए। उस ज़रूरत को पैदा किया गया, अब जो है पूरा कराची तकरीबन जो है वो इस पर आ चुका है। हालांकि देखा जाए कि दोनों ही दूध किसी न किसी तौर पर मुज़िर हैं। किसी ने हमसे सवाल किया कि दुकान का दूध पिए या टेट्रापैक वालों का, तो हमने कहा कि अगर आपको इन्फेक्शन से मरना है तो दुकान का दूध पिए, अगर आपको कैंसर से मरना है तो टेट्रापैक पिए, इट्स अप टू यू, क्या चॉइस है आपकी। तो मसला ये है कि मसला दूध दुकान का और कंपनी का नहीं है, मसला है तस्किया नफ्स का। कंपनी वाले अपने हिसाब से बेईमानी कर रहे हैं, दुकान वाला अपने हिसाब से पानी मिला रहा है, सफाई में एहतियात नहीं कर रहा, उसमें टीबी के जरासीम है, तो टेट्रापैक में जो है वो नाइट्रोसेमाइड है कि जो मेदे का कैंसर करता है, आँतों का कैंसर। मगरबी दुनिया में जितनी भी पैक्ड मटेरियल कैंड फूड है उसमें ये सब्सटेंस प्रिजर्वेटिव मौजूद होता है, और जो भी प्रिजर्वेटिव डाला जाता है वो अमूमन आँतों का मेदे का कैंसर करता है, इसलिए मगरबी ममालिक में आँतों का कैंसर ज़्यादा आम है। इसीलिए आपने देखा होगा आजकल कैंसर की बीमारियाँ ज़्यादा आम हैं, इन्फेक्शन की बीमारियाँ कम हो गई हैं और कैंसर की बीमारियाँ ज़्यादा पैदा हो गई हैं। पहले इन्फेक्शन ज़्यादा था और कैंसर कम था। बहरहाल दोनों अपनी जगह दुरुस्त हैं अगर एहतियात की जाए, और दोनों अपनी जगह गलत हैं अगर एहतियात ना की जाए। तो ये चीज़ें जब टीवी पे दिखाई जाती हैं अट्रैक्टिव, तो हर शख्स ये चाहता है और ये समझता है कि ये चीज़ मेरी ज़रूरत है। लिबास हो, चिप्स हो, कोल्ड ड्रिंक हो, कैचअप हो, वो चाहता है कि बस ये मेरे घर में आए और वो लोगों को बता सके। इमाम खुमैनी फरमाते हैं कि खुदा के जुल्मानी हिजाब का ताल्लुक हुब्बे दुनिया से है।
देखिए, जब एक चीज़ आपके सामने रखी जाएगी तो जी चाहेगा आप उसको ले, और जब ये भी कहा जाएगा कि ये एक साशे में भी दस्तियाब है 2 रुपए के या 5 रुपए के, तो आप कहेंगे चलो मैं 100 रुपए का डब्बा शैम्पू का नहीं ख़रीद सकती, 5 रुपए का साशे ख़रीद दूँ, और इस तरह आपको आदत डलवाई जाती है। और जब आपको उसको आदत हो जाती है तो फिर आप अपने दूसरे जो खर्चे हैं उसमें से कट शॉर्ट करके पैसे बचाकर वो चीज़ ख़रीदती हैं। आप गांव देहातों में जाके देख लीजिए, गांव देहातियों के बाल हमसे ज़्यादा हैं, शहरों में रहने वालों के बाल देहातियों के मुकाबले में कम हैं, जो ना किसी शैम्पू को जानते हैं ना किसी साबुन को जानते हैं। पहले ज़माने में लोग ऊँट मारका और लाइफ बॉय से सर धोया करते थे और बड़े लंबे बाल हुआ करते थे उनके, ज़्यादा से ज़्यादा वो तेल लगा लिया करते थे सरसों का या खोपरे का। अब जो है वो शैम्पू आ गया है, मर्दों का अलग, औरतों का अलग, बच्चों का अलग, बूढ़ों का अलग, और जो गंजे हैं उनका अलग। तो कहने का मकसद ये है कि इंसान जो है वो इतना ज़्यादा आदि बना दिया गया है कि ये आपकी ज़रूरत है, ये आपको इस्तेमाल करना है, चाहे चंद बाल रह जाए, बहरहाल एंटीक के तौर पे उनकी हिफाजत कीजिए, ये इंशाल्लाह आपके काम आएंगे। और देखिए, खुदा और बंदे के दरमियान कहा जाता है कि 70,000 हिजाबात हैं, और इन हिजाबात में कुछ हिजाबात का ताल्लुक नूरानी हिजाबात से है और कुछ हिजाबात का ताल्लुक जुल्मानी हिजाब से है। यानी जुल्मानी हिजाब का मतलब ये है गुनाह, और नूरानी हिजाब का मतलब है नेकियां। यानी आदमी जितना गुनाह कम करेगा उतने ही हिजाबात कम हो जाएंगे, और जितना नेकियां करेगा ज़्यादा उतने हिजाबात कम हो जाएंगे। यानी गुनाहों का कम होना, नेकियों का ज़्यादा होना हिजाबात की कमी का बाइस होता है। तो जैसे जैसे गुनाह कम होंगे इंसान नेकियों की तरफ जाएगा, उसके बाद जब नेकियां करेगा तो वो और भी हिजाबात कम होंगे। कहते हैं कि हुब्बे दुनिया तमाम बुराइयों की जड़ है, ये दुनिया ही है जिसकी वजह से आदमी हराम कमाता है, सूद खाता है, शराब पीता है, जिना करता है, चोरी करता है, गिबत करता है, हसद करता है, झूठ बोलता है, कम तोलता है, ये सब दुनिया की मोहब्बत है जिसकी वजह से वो कर रहा है। अगर दुनिया की मोहब्बत ना हो, उसको वो सराय समझ ले, सफ़र समझ ले, वो गुनाह ही ना करे। तो जुल्मानी हिजाब का ताल्लुक हुब्बे दुनिया से। हुब्बे दुनिया क्या है? तमाम के तमाम दुनिया से मोहब्बत नहीं, हर उस चीज़ से मोहब्बत जिसका ताल्लुक दुनिया से, मादे से मोहब्बत, हर उस चीज़ से मोहब्बत जिससे इंसान इस फानी दुनिया से दिल लगा बैठे, हर उस चीज़ से मोहब्बत जो फ़ानी हो जाने वाली है। तो ये इश्तेहारात आपके दिल में दुनिया की मोहब्बत पैदा करते हैं, और जब दुनिया की मोहब्बत पैदा होती है तो आपके अंदर अल्लाह की मोहब्बत कम होती है। मसलन एक लिबास, एक लॉन का इश्तेहार टीवी पे आया, मतलब कराची में आप निकल जाइए, मतलब लाखों के हिसाब से लोग खर्चा कर रहे हैं लॉन के इश्तेहारात पर। बड़े बड़े होटल्स में लॉन की एग्जीबिशन लगाई जा रही है, मतलब अगर आप लांडी में रह रहे हैं तो आप क्लिफ्टन जाने के लिए तैयार हैं उस एग्जीबिशन को देखने के लिए। एक खातून ने 10 में सवाल किया, क्या ख़वातीन का कब्रिस्तान जाना मुनासिब है? तो दर्ज देने वाली खातून ने कहा, जी बिल्कुल जाना मुनासिब है, क्यों नहीं, बल्कि मुस्तहब है, अच्छा है, सवाब मिलेगा। तो फ़ौरन खातून ने कहा कि सिक्योरिटी हालात ऐसे नहीं है कराची में कि आदमी जो है चलेंगे, अगर कब्रिस्तान में लॉन की एग्जीबिशन लगा दी जाए, मेवा शाह कब्रिस्तान में या वादी हुसैन में, आप देख लें ख़वातीन रोज़ाना पहुँच जाएंगी वहाँ पर एग्ज़िबिशन के बहाने। तो ये क्या है कि हुब्बे दुनिया, जहाँ पर आपको दुनिया नज़र आए वहाँ पर आप खुदा से नाता तोड़कर उसकी तरफ। देखिए, हुब्बे दुनिया का मतलब ये नहीं कि आप ये चाहें कि मेरे कपड़े अच्छे ना हों, मेरा खाना अच्छा ना हो, मेरा घर अच्छा ना हो। कुछ लोग थोड़ा सा जज्बाती हो जाते हैं और जो है वो सर झाड़ मुँह फाड़ और घर को अपसाइड डाउन करके बैठ जाते हैं मतलब गंदगी, गलाजत, बेतरतीबी, बदनज़मी, हर चीज़ नज़र आती है घर में। क्यों? क्योंकि मुझे हुब्बे दुनिया नहीं है मेरे दिल में, मैं दुनिया से मोहब्बत नहीं, ये बदसलीकी है। अल्लाह जमील व युहिब्बुल जमाल, अल्लाह जमील और जमाल को पसंद करता है। हाँ, जब ये जमाल, ये मोहब्बत, ये मादियत परस्ती मानवियत परस्ती पर हावी हो जाए, यानी आपके पास सब कुछ हो और उसके बावजूद सब कुछ छोड़ने के लिए हर वक्त तैयार हो, ये है असल मारिफत। हुब्बे दुनिया ये है क्या कि आपके पास छोटी सी चीज़ हो और उसकी वजह से आप नमाज में, अपनी इबादत में खलल कर बैठे। मुल्ला अहमद निराकी के पास एक शख्स आया कि मैं आपसे इखलाक सीखना चाहता हूँ, आपने किताब लिखी उरूजुस सादा,
तो मुल्ला यमन ने राम, अच्छा उस ज़माने में ये होता था कि कोई आलिम दीन किसी को पसंद आता था, मारूफ होता था, तो लोग उसके साथ जाके बैठते थे, रहते थे, सीखते थे और फिर अपने मुल्क वापस जाते थे। इस बहाने वो इल्म भी हासिल करते थे डायरेक्टली सीना बसीना, और उसको देख भी लेते थे वो किस तरह ज़िंदगी गुजार रहा है, बुदोबाश रखता है। तो उस शख्स ने, उस फ़कीर ने देखा मुल्ला अहमद नराकी का लाइफ स्टाइल तो बिल्कुल उस ज़माने के बिग शॉट्स में उनका शुमार होता था, वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड उनका शुमार होता था, बहुत अमीर कबीर थे। और वो शख्स फ़कीर था, एक कसाई कदाई उसके साथ में था एक प्याला। कुछ दिन रहने के बाद कहने लगा कि भाई मैं तो जा रहा हूँ, ये जो है अजीब सूरत हाल है, मैं तो समझता था कि आप बहुत जाहिद फ़कीर मुंशा आदमी होंगे, पता चला आपकी बात तो दौलत की रेल पेल है, हुब्बे दुनिया से भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे हैं आप। मुल्ला अहमद नराकी ने कहा मुझे बहुत अफसोस हुआ कि आपका वक्त ख़राब हुआ और आपने जो समझा मेरे मुतालिक शख्सियत का अंदाज़ा लगाया वो गलत निकला, और अब इसका मतलब ये है कि मुझे आपका शागिर्द बनना चाहिए, आप मुझसे कुछ ना सीख सकें, अब मुझे आपसे कुछ सीखना चाहिए, चलिए मैं आपके साथ चलता हूँ, आप कहाँ रहते हैं। शख्स घबरा गया, थोड़ी देर झिझकने के बाद कहने लगा ठीक है चलिए। जब चलने लगे तो उस फ़कीर ने कहा कि आप अपने नौकर चाकरों को कुछ हिदायत तो दे दें, घर के दरवाजे खिड़की तो बंद कर दें, चौकीदारों को बता दें कि आप जा रहे हैं मेरे साथ। कहने लगा नहीं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, दुनिया फ़ानी चीज़ है, रुपया पैसा आनी जानी चीज़ है, कोई मसला नहीं, तुम चलो मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। अभी कुछ रास्ता ही तय किया था, उस शख्स ने कहा ठहरिए मुझे आपके घर वापस जाना है, एक अहम चीज़ भूल आया हूँ। उन्होंने कहा क्या? कहने लगा वो प्याला जो मैं अपने पास हर वक्त रखता हूँ। उन्होंने कहा एक प्याला ही तो है, क्या ज़रूरत है उसको लेने की, उसके बगैर क्या ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। कहने लगा नहीं, वो प्याला मुझे बहुत अजीज़ है, उसके बगैर मैं ज़िंदा नहीं रह सकता। तो मुल्ला अहमद नराकी ने कहा कि तुम मुझे हुब्बे दुनिया क्या सिखाओगे, मैं पूरी दुनिया जिसके सामने तुम्हारा प्याला कुछ हकीकत नहीं रखता वो छोड़ कर आ गया, और तुम उस प्याले की मोहब्बत में गिरफ्तार हो। तो बाज़ात इंसान फ़कीर होता है लेकिन ज़ाहिद नहीं होता, और बाज़ात इंसान अमीर होता है और भरपूर ज़ाहिद ज़ुहद की ज़िंदगी गुजार रहा होता है। तो चीज़ों को रखना, वसाइल को इस्तेमाल करना, नेमतों को इस्तेमाल करना, लुत्फानंदोज़ होना कोई बुराई नहीं, लेकिन खुदा की मोहब्बत आड़े नहीं आनी चाहिए। इसराफ जब चीज़ें ज़्यादा होंगी इश्तहारात की बुनियाद पर तो आप उनका इसराफ भी करेंगे, ज़ाया भी होंगे। छठे इमाम से दरियाफ़्त किया गया इसराफ क्या है, तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि पानी पीकर बर्तन में कुछ मकदार में पानी छोड़ देना, चंद कदरे पानी छोड़ देना भी इसराफ है। यानी जब हम पानी पीते हैं गिलास में, आधा गिलास में तो कोल्ड ड्रिंक छोड़ देते हैं, पानी तो बहुत दूर की बात, ये तक इसराफ है। चाहे जाए कि आपकी कबर्ड में सैकड़ों जोड़े या दसियों जोड़े पड़े हों, दसियों सैंडल्स पड़ी हुई हों, पर्स पड़े हुए हों, घर में खाने को बहुत कुछ हो और बच्चे खाने छोड़कर जो है वो चले जाएं, दोपहर में जो कुछ खाया जाए उसको रात में खाना मकरूह समझा जाए और कल का खाना आने वाले कल में हराम समझा जाए, ये इसराफ नहीं तो क्या है? और इसको सिखाने वाला हमारा मीडिया। दीगर बुराइयाँ जो गुनाहों के ज़िम्मे में तो शायद नहीं आती लेकिन बहरहाल मायूब है और गुनाहों की तरफ ले जाती हैं, और वो है सुस्ती, वक्त का ज़िया और जिसे कहते हैं गफलत। आज के इंसान जितनी सुस्ती में मुब्तला है शायद ही कभी मुब्तला हुआ हो, और उसकी एक वजह मशीनरी दौर है। पहले घोड़े हुआ करते थे, पैदल सफ़र हुआ करते थे, अब जो गाड़ियाँ मौजूद हैं, अब जो है वो टीवी पे बैठे बैठे दुनिया भर की खबरें मिल जाती हैं, उसी सोफे पे बैठकर आप खाना खा रहे होते हैं, उसी पे आप चादर में मुंह लपेट के सो जाते हैं। ऐसे शख्स को इंग्लिश में काउच पोटैटो कहते हैं, सोफे का आलू। तो वहीं बैठे बैठे पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है टीवी के आगे। तो अक्सर लोगों को ये शिकवा करते हुए आपने सुना होगा कि भाई अल्लाह ताला तो हमें देता ही नहीं है, कोई नियमत हमें ऐसी मिली नहीं जिस पर हम फ़ख्र करें, या नाकामियों ने डेरा डाला हुआ है, फ़लाँ को देखो वो कहाँ पहुँच गया और हम वहीं के वहीं हैं। तो मौला फरमाते हैं कि महरूमियों की एक वजह सुस्ती भी है, सुस्ती है कि इंसान अपनी सुस्ती की वजह से महरूम हो जाता है, और सुस्ती की बहुत बड़ी वजह, वक्त के ज़िया की बहुत बड़ी वजह टी वी है। मौला फरमाते हैं कि घंटे उम्रों को निगल रहे हैं, लग रहा है कि शायद टी वी देखने वालों के लिए फरमाया हो। एक घंटे का ड्रामा होता है और ढाई घंटे की न्यूज़ देखकर आप उठते हैं,
बच्चों को 15 मिनट का कार्टून देखने को दिया जाए, पूरा एक घंटा लगाकर उसको उठ रहे होते हैं। अगर आपको देखना भी है तो एक वक्त मुअय्यन के लिए टीवी देखें, अपने प्रोग्राम की हद तक उसको महदूद रखें और उसके बाद स्विच ऑफ करके उठ जाएं। फकत टीवी के चैनल्स को स्क्रॉल किया जाता है देखने के लिए कि कौन सा प्रोग्राम किस चैनल पर आ रहा है, आधा घंटा आप उसमें गुजार देते हैं। हालांकि आधा घंटा टीवी के लिए बहुत है अगर मुनासिब सी तफरी आपको चाहिए। मतलब जिस तरह आज का इंसान अपने नफ्स को खुश करने पे तुला हुआ है कि शायद पहले कभी ना था, कि जो मेरा नफ्स चाह रहा है बस मैं उसको वो दे दूँ। एक दफ़ा उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैं बिस्तर पे सो रही थी, आधी रात को मेरी आंख खुली, रसूल को ना पाकर घबरा कर बाहर निकली, हर जगह देख डाला, ना मिले। हुजरे में वापस आई तो देखा कोने में रसूल अल्लाह सजदे में हैं और उनकी ज़बान से ये कलमात जारी हैं कि ए अल्लाह, ए मेरे खुदा, मुझे एक लहजे के लिए भी अपने नफ्स के हवाले ना करना। उम्मे सलमा रोने लगती हैं, रसूल पूछते हैं तो वो कहती हैं कि जब आपका ये हाल आलम है तो हमारा क्या होगा, और आप रसूल होते हुए इस तरह की दुआ करते हैं, यानी आपके लिए तो मुमकिन ही नहीं है कि आप अपने आप को नफ्स के हवाले करें अपने। तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं मैं ऐसी दुआ क्यों ना करूँ कि मेरे भाई अय्यूब ने एक लहजे के लिए अपने आप को नफ्स के हवाले किया और मछली ने उसको निगल लिया। तो टीवी देखते हुए, तमाम का तमाम टीवी देखने का दौरानिया देखा जाए तो आप अपने आप को अपने नफ्स के हवाले कर रहे हैं। आपका नफ्स कह रहा है कि भाई फ़लाँ चैनल लगाओ, आपका नफ्स कह रहा है कि मुझे फ़लाँ तफरी चाहिए। टीवी को तालीम के लिए, अपनी इस्लाह के लिए, तबलीग के लिए, मालूमात के लिए कितने लोग इस्तेमाल करते हैं, गिने चुने लोग कहते ही हैं कि हमने टीवी रखा है तफरी के लिए। और तफरी जब तक गुनाहों से मुंसलिक ना हो, मरबूत ना हो, मदगम ना हो, तफरी कहलाती नहीं है, जब तक उसमें गुनाह शामिल ना हो। अब आइए हमारी गुफ्तगू का सातवां और आखिरी मरहला, यानी हमारी जिम्मेदारी। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए रसूल अल्लाह के पास एक औरत आई और कहने लगी कि मर्दों के लिए तो बहुत सारे सवाब और नेकी के काम हैं जो हमारे लिए नहीं, मसलन नमाज जुमा है, मैदान जंग का जिहाद है। तो रसूल अल्लाह उसके सवाल से बड़े खुश हुए और कहने लगे कि इससे अच्छा, इससे बेहतर सवाल आज तक किसी ने मुझसे नहीं पूछा। और फिर उसका जवाब दिया जिसका मफहूम यह है कि औरत का जिहाद उसका घर का मैदान है, शौहर की खिदमत, घर वालों की खिदमत ही उसका जिहाद है। तो बहुत सी खवातीन ये कहते हुए अफसोस के साथ उनकी ज़बान से ये जुमले निकलते हैं कि इमाम जब आएंगे तो हमारा उसमें क्या रोल होगा, मर्द तो चले जाएँगे उनकी लश्कर की मुआविनत के लिए। पहले तो ये रिवायत आप सुन लीजिए कि 29 खवातीन उस 313 के लश्कर में शामिल होगी। और वैसे भी अगर आपको जिहाद करना है, जिस रसूल की हदीस है अपने घर से जिहाद कीजिए, वही आपका जिहाद का मैदान है। बल्कि अब उस जिहाद में और ज़्यादा सख्ती और शिद्दत पैदा हो गई है। अगर दुश्मन सख्त हो तो उसको मुकाबला करने के बाद हराने में ज़्यादा मज़ा है, अगर दुश्मन कमज़ोर हो तो उसको हराने में कोई मज़ा नहीं है। इस वक्त शैतान के साथ आपके घर में शैतान का चीला यानी टीवी भी मौजूद है, उसको भी शिकस्त देनी है। और कुछ लोग तो ये सही कहते हैं कि मगरिब ने मर्दों को घर से बाहर गुनाहों के अड्डे और बुराइयों के वसीले फराहम किए। औरतों को जब मगरिब मुसलमान ख़वातीन को घर से बाहर ना निकाल सका तो उनके घर में शैतान के चीले यानी टीवी को भेज दिया। 24 घंटे वो घर में मौजूद हैं, बहुत अच्छी बात है, 24 घंटे वो टीवी देखिए। मौसीकी के प्रोग्राम हैं, बेहिजाबी के प्रोग्राम हैं, फजूल टॉक शोज़ हैं, रेसिपीज़ के बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं, किसी हद तक दुरुस्त है, लेकिन इसराफ सरासर दुनिया क्या जिसे कहते हैं कि दर्स देना, ये टीवी के जिसे कहते हैं जिम्मेदारियों में शामिल हो गया। तो आप घर की जंग जीतिए, घर में जिसे कहते हैं कि शानदार मैदान जंग सजा हुआ है, और टीवी की सूरत में एक ऐसा दुश्मन मौजूद है जिसको जेर करना जो है वो फ़कत मर्दों ही का नहीं, औरतों का ही काम है। आप क्या कर सकती हैं इस टीवी से बचने के लिए जो कि एक फितने की शक्ल इख्तियार कर चुका है? फितनों के हवाले से मौला अली का ये कौल याद रखिए जो नजल बलागे में मौजूद है कि खबरदार तुम में से कोई शख्स ये ना कहे कि खुदाया मैं फितने से तेरी पनाह चाहता हूँ।
कि कोई शख्स भी फितने से अलग नहीं हो सकता। अगर पनाह मांगना है तो फितनों की गुमराहियों से पनाह मांगो। और फिर आगे ये भी कहा है, क्योंकि कुरान में मालो औलाद को भी फितना कहा गया है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई शख्स ये दावा नहीं कर सकता कि मैं फितनों में मुब्तला हूँ, मुलव्विस हूँ, बल्कि फितनों की गुमराही, फितनों के असरात, साइड इफ़ेक्ट्स, उनसे बचो। एक मरीज़ है, वो ये कहे कि मैं दवा नहीं पीऊँगा, ये मुमकिन ही नहीं है। हाँ, किसी तरह डॉक्टर से वो ये कहे कि मुझे ऐसी दवा दी जाए कि जिसमें साइड इफ़ेक्ट ना हो। दवा मैं ज़रूर पीऊँगा। हम सब अपने नफ्स के मरीज़ हैं, नफ्स की बुराइयों में मुब्तला हैं, और उन नफ्स की बुराइयों को दूर करने के लिए फितनों की सूरत में आजमाइश और इम्तिहानात अल्लाह की तरफ से आते रहते हैं। तो उसके लिए आपको दुआ मांगनी है कि अल्लाह मुझे आजमाइश से बचा, मुझे आजमाइश के बुरे असरात से बचा कि जो मेरे अंदर बुराइयां पैदा कर सकते हैं। फितनों से नहीं बचना है, फितनों की गुमराहियों से बचना है। तो पहले जहन में रख लें। वैसे माशाल्लाह कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी देखे गए हैं कि एक दूसरे दर्स में ये गुफ्तगू हुई, तो वहाँ पे दो तालिबात ऐसी मौजूद थी जिन्होंने बरमला कहा कि हमारे घर में टीवी नहीं है, और मेरे ख्याल में शायद यहाँ पे भी एक या दो या तीन ख़वातीन तो मौजूद होंगी। कोई है यहाँ पे ऐसी तालिबा कि जिसके घर में टीवी मौजूद ना हो? अच्छा, माशाल्लाह, इनकी तौफीकात में इजाफे के लिए एक दुरूद पढ़ेंगे। तो बेहतरीन हल तो यही है, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। अच्छा, एक हल ये भी है, टीवी तो है लेकिन आप देखते ही नहीं, देखते ही नहीं, ये भी एक माशाल्लाह बहुत बड़ा आजमाइश, बहुत बड़ा इम्तिहान है। लेकिन फिलहाल जो लेक्चर हमने फोकस किया है वो उन लोगों के लिए जिनको देखना पड़ जाता है या मजबूर है किसी वजह से। तो पहला जो स्टेप, पहला कदम आपको उठाना है वो है ग्लोकलाइजेशन। ये हमने इंग्लिश ही में लिखा है क्योंकि रिसेंटली कैम्ब्रिज डिक्शनरी में, जो इंग्लिश की बड़ी मशहूर डिक्शनरी है, उसमें ये लफ्ज़ हाल ही में शामिल हुआ है, और ये लफ्ज़ ग्लोबलाइजेशन के मुकाबले में लिखा गया है। ग्लोबलाइजेशन का मतलब है ऐसी चीज़ जो पूरी दुनिया पर छा गई हो और दुनिया का हर शख्स उससे इस्तेफादा कर रहा हो और यकसां तौर पर उससे फ़ायदा उठा रहा हो। मसलन ख़ुद टीवी इसकी एक मिसाल है, बेहिजाबी इसकी मिसाल है, बैंक और उसका सूदी कारोबार इसकी मिसाल है, जमहूरियत उसकी एक मिसाल है, चाहे वो गलत हो या सही हो, बहरहाल ग्लोबलाइजेशन का एक हिस्सा है। जब मगरबी ममालिक ने ये देखा कि हमारा ये हरबा कामयाब हो रहा है तो वो बड़े खुश हुए, लेकिन बाद में पता चला कि ख़ुद इस्लाम की बहुत सारी ऐसी खसूसियात हैं जो मगरब में सराहियत कर रही हैं और लोग इस्लाम की तरफ मुतवज्जो हो रहे हैं। और जब लोगों ने कहा कि भाई ये भी ग्लोबलाइजेशन का एक हिस्सा है, जब आप अपने नज़रियात इस्लामी मुल्कों में फैला रहे हैं तो उनको भी यहाँ होना चाहिए कि उनके नज़रियात हमारे मुल्क में फैलें, तो उन्होंने एक लफ्ज़ ईजाद किया जिसका नाम है टर्मिनोलॉजी ग्लोकलाइजेशन। कि अगर कोई बात, नज़रिया पूरी दुनिया में फैल रहा है तो उसको आप एक्सेप्ट करें, कबूल करें, लेकिन अपनी रिवायात, तारीख, हैसियत, मर्तबे, मुकाम और ज़रूरत को देखते हुए, यानी वॉच ग्लोबली एक्ट लोकली। ये वो तरीक़ाकार है जो आपको टीवी देखते हुए करना है। पूरी दुनिया भर की खबरें रखनी है, मिस्र में क्या हो रहा है, यमन में क्या होने वाला है, सऊदीया में क्या हो जाएगा, जापान में क्या हुआ, वगैरह वगैरह। लेकिन इन तमाम वाक़ियात से मेरी ज़िंदगी पे क्या असर पड़ता है और मुझे क्या करना चाहिए, इस्लाम इस बारे में क्या अर्ज़ करता है। तो मॉडर्न व्यू को जहन में रखें, इस्लामिक व्यू को जहन में रखें, और फिर अपनी ज़िम्मेदारियों को जहन में रखें। ज़रूरी नहीं कि टी वी पर जो कुछ दिखाया जा रहा है उस तरह आप करें। टी वी पर कैचअप दिखाया जा रहा है, आप घर में फ़ौरन कैचअप ख़रीद के ले आते हैं। अरे भाई, टमाटर की चटनी भी है, वो भी आप बना सकते हैं एज अ सब्स्टिट्यूट, एज अ मुतबादिल। टीवी पे फ्रेंच फ्राइज दिखाए जा रहे हैं, आप पकोड़ों को क्यों भूल गए? हमारी सकाफत है पकोड़े, सिर्फ रमज़ान में नज़र आते हैं, उसके बाद वही फ्रेंच फ्राइज। तो बच्चों को माएँ पकोड़े और जब टमाटर की चटनी का मज़ा ही नहीं देंगी तो बच्चे वही मांगेंगे जो टीवी पे दिखाया जा रहा है। माएँ वो सकाफत, वो रीत, वो खाने, वो लिबास क्यों नहीं जिंदा कर रहे जो किसी ज़माने में थे, अब नहीं है? तो ये खुद माओं की गलती है, बुज़ुर्गों की गलती है कि आप ग्लोबलाइजेशन तो बग़ैर किसी हील हज्जत और रुकावट के कबूल कर रहे हैं लेकिन अपनी पुरानी चीज़ों को ज़िंदा नहीं कर रहे। नंबर दो काम जो आपको करना है वो है तत्हीर, यानी फ़िल्ट्रेशन। आपने देखा होगा
फर्ज कर लें अगर आपको ये कहा जाए कि कराची में जो पानी आ रहा है उसमें जो है वो सीवरेज का पानी मिक्सअप है, तो क्या आप लोग पानी पीना छोड़ देंगे? जी नहीं, आप अपने अपने घरों में फ़िल्टर लगाएंगे ताकि पानी की फ़िल्ट्रेशन हो सके। जो आपका एसी होता है उसमें ठंडक करने के अलावा जो एक फंक्शन पाया जाता है इजाफी, वो ये कि बाहर की हवा को डस्ट गर्द व गुबार से पाक करके फ़िल्टर करके आप तक पहुँचाता है। तो अपने जहन में फ़िल्टर लगाइए, जिस तरह घरों में एसी और पानी के फ़िल्टर की तरह लगा हुआ है एक डिवाइस। सेंसरशिप का स्कैनर लगाइए कि जो कुछ मैं देख रही हूँ या देख रहा हूँ ये मुझे इस तरह कबूल नहीं करना चाहिए जितना दिखाया जा रहा है, इसके पीछे मोहरिकात क्या है, मुझे कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट करना है कुछ नहीं एक्सेप्ट करना है। आप खबरें देखने बैठ गए तो क्या सारी खबरें देखनी है? आपको इंटरटेनमेंट की भी खबरें देखनी है? नहीं, ज़रूरी नहीं है आपके लिए। ज़रूरी क्या नहीं बल्कि गुनाह है कि ऐसे फासिक व फाजिल लोगों के बारे में गुफ्तगु सुने कि जिनका उठना बैठना जो है वो इस्लाम की मुखालिफत में हो रहा हो। अपने अपने घर में जिस तरह फ़िल्टर लगाया अपने दिमाग में भी फ़िल्टर लगाइए। हर शख्स की हर बात को तस्लीम कर लेना गलत है। इसी तरह जिस तरह हर बुरे शख्स की हर बात बुरी नहीं होती, इसी तरह हर अच्छे शख्स की हर बात सही भी नहीं होती। इसीलिए मौला फरमाते हैं कि ये ना देखो कौन कह रहा है, ये देखो क्या कह रहा है। जब भी कोई बात सुने या कोई मंज़र देखें उसको कन्फर्म करें उन लोगों से जो आपसे ज़्यादा जानते हैं। खुद सूरह हुजरात में अल्लाह फरमाता है ईमान वालों, अगर कोई फाजिल कोई ख़बर लेकर आए तो उसकी तहकीक करो, ऐसा ना हो कि किसी कौम तक नावाकफियत में पहुंच जाओ और उसके बाद अपने इकदाम पर तुम्हें शर्मिंदा होना पड़े। सूरह हुजरात आयत नंबर 6। देखिए खुद टीवी सहाफत मीडिया के हवाले से बेहतरीन नज़रिया बेहतरीन उसूल है, असासी उसूल कि जब तक कोई खबर लाने वाला जो है के बारे में तस्दीक ना हो जाए, स्पेशली जब वो फासिक व फाजिर हो, कबीला बनी मुस्तलक के लिए रसूल अल्लाह ने वलीद बिन उकबा को ज़कात के लिए भेजा और वलीद बिन उकबा आधे रास्ते से वापस आ गया और कहने लगा कि कबीला बनी मुस्तलक ने ज़कात देने से इनकार कर दिया है और जंग पर आबाद आए। रसूल अल्लाह ने कहा ठीक है हम भी जंग के लिए तैयारी करेंगे। तो ये उस वक्त ही आयत उतरी कि वलीद बिन उकबा जो है फासिक व फाजिर है, उसकी तहकीक करो। अब हमारे मीडिया पर जितनी भी खबरें आती हैं वो यहूद और नसारा से मुस्तआर ली जाती हैं जो कि फासिक व फाजिर हैं, या उन मुसलमानों से ली जाती हैं जो उनके हमनवा हैं, दोस्त हैं, हम ख्याल हैं। तो जब तक आप इनकी तहकीक ना कर लें इनको अपनाएं ना। किससे तहकीक करें? सीनियर्स, असातिज़ा, उलमा व मुज्तहिदीन, जो भी लोग आपके दस्तरस में हैं आपकी अप्रोच में। अमूमन हम लोग टीवी पे आने वाले प्रोग्रामात खबरें देखकर अपने तौर पर फैसला कर लेते हैं और गुनाहों में मुलव्विस हो जाते हैं। कोई भी चीज़, नई चीज़ स्पेशली खबर या कोई मंज़र कोई वाकया फिल्म ड्रामा देखने के बाद अगर कन्फर्म कर लिया जाए या पहले कन्फर्म कर लिया जाए कि इस चीज़ को देखना जायज़ है या नहीं, इसमें जो कुछ दिखाया जा रहा है बताया जा रहा है क्या सही है। चौथा जो कदम वो ये है वतआमनु अलल बिर्रे वतक्वा वला तआमनु अलल इस्मे वल उद्वान, कि नेकी और तकवे में एक दूसरे की मदद करो और गुनाहों और जुल्म के कामों में एक दूसरे की मदद ना करो। सूरह मायदा आयत नंबर 2। अमूमन अगर हमें कोई चीज़ पता चलती है टीवी के हवाले से, टीवी के प्रोग्राम के हवाले से, कोई अच्छा प्रोग्राम कोई अच्छी न्यूज़, तो कोशिश करें उसको फैलाएँ। अगर तस्दीक शुदा है उससे फ़ायदा होगा मोमिनीन को, और अगर कोई बुरी चीज़ फैलाई जा रही है टीवी के ज़रिए, मसलन आपको जिस तरह बतलाया गया है कि टीवी का जो वर्ल्ड कप हुआ, क्रिकेट का जो वर्ल्ड कप हुआ, जो क्रिकेट हुआ उसके साथ कितनी नहूसतें, कितने गुनाह हमारे माशरे में फैले हैं। जुआ का गुनाह है, शर्ट लगाने का गुनाह है, बेहिजाबी का गुनाह है, मिक्स गैदरिंग का गुनाह है, ये जो गुनाह हमारे माशरे में फैले हैं वो इसी खेल, इसी मीडिया, इसी टीवी की वसादत से। तो लोगों को बावर करवाएँ कि हम एक खेल की खातिर या एक जायज़ काम में पढ़ने के साथ साथ कई गुनाहों के दरवाज़ों को अपने ऊपर खोल रहे हैं। पांचवा मरहला, पांचवा कदम कि मुंतखब प्रोग्राम देखें। मुंतखब प्रोग्रामात में क्या चीज़ होनी चाहिए उसकी चंद खसूसियात हैं। अगर कोई ड्रामा, कोई डॉक्यूमेंट्री, कोई प्रोग्राम टॉक शो देखने बैठ रहे हैं आप, तो पहले देखिए क्या वो इस्लामी है।
अगर गैर इस्लामी है, इस्लामी के मुखालिफ है, बहुत सारे टॉक शोज़ हैं बिल्कुल लिबरली अल्लाह कह देते हैं कि हम लिबरल हैं, हमारे इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, कहते नहीं है तो कम अज़ कम उनकी गुफ्तगू से अंदाज़ा हो जाता है क्या वो मालूमाती है या फ़कत फक्कड़पन हंसी मजाक के लिए पेश किया जा रहा है, क्या उसमें इस्लाह की कोई बात है, प्रोग्राम अमूमी है या खसूसी है, यानी चंद मखसूस लोगों का प्रोग्राम है। अमूमन ऐसे प्रोग्राम ख़तरनाक होते हैं, एक साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर जो है ऐसे प्रोग्राम करती हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो मशकूक मुबहम रह जाती हैं, जिनके सवाल नहीं दिए जाते। ज़रूरी है, यानी इतना ज़रूरी है कि आप देखें ना देखेंगी तो शायद आपकी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, कोई नुकसान हो जाएगा आपको, और मुअय्यन करें अपने टाइम को कि बस आपने उस प्रोग्राम को देखने के बाद उठ जाना है। मज़ीद तस्करा तबसरा करने के लिए वहाँ नहीं बैठना। अगर आपको कोई प्रोग्राम देखना है मुंतखब प्रोग्राम, तो उसमें यह खसूसियात होनी चाहिए। सबसे अहम अच्छी बात यह है कि आप मुंतखब चैनल्स देखें। इसमें बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं कि जो सरताबा हक पर मबनी हैं, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए बनाए गए, जिनको देखकर आपके ईमान में इजाफा हो सकता है। प्रेस टीवी, अहले बैत टीवी इंग्लिश में दस्तियाब है, हिदायत टीवी, सहर टीवी फारसी और उर्दू दोनों में दस्तियाब हैं, हादी टीवी उर्दू का चैनल, अलफुरात अरबी चैनल 14 अरबी, अल अनवार चैनल, करबला टीवी अरबी चैनल। अब इसमें एक मसला ये पैदा हो जाता है कि हमें अरबी नहीं आती, हमें फारसी नहीं आती, मतलब अफसोस के साथ अभी इसकी तफसील आपको अभी बताएंगे, आने देंगे तो आएंगे ना। तो देखिए इसकी तफसील ये है कि जब लोगों को कहा जाए कि भाई आपको ये देखना है, उन्होंने कहा भाई अरबी चैनल हम क्या समझेंगे, तो अरबी में तो नमाज भी होती है, आप पढ़ना छोड़ दें। और जहाँ तक ना समझने में आने वाली बात है, इंग्लिश की बहुत सारी मूवीज़ हैं जो आपके घर में देखी जाती हैं, बच्चे भी देखते हैं, आप भी देखते हैं, लेकिन उनकी हरकत व सकनात से आप समझ जाती हैं कि क्या हो रहा है। तो इनकी आदत तो डालें, शुरू तो करें। और दूसरी बात यह कि आपकी उम्र गुजर गई इंग्लिश सीखते हुए, नहीं मालूम कि आप कामयाब हुई कि नाकाम। तो खुदा रहा थोड़ी सी मेहनत करके फारसी और अरबी पे तवज्जो दें, आप चैनल देखने शुरू करें अरबी और फारसी। मैंने कहा थोड़ी सी आप सब्र कर लें, आप अभी मतलब अभी टाइम ख़त्म हुआ नहीं है, मैं आपको बताता हूँ कैसे आएगा ये चैनल। फारसी सीखने की कोशिश करें, कोई इतनी मुश्किल ज़बान नहीं है। अगर आप समझते हैं कि अरबी बहुत मुश्किल है, 2 महीने की मेहनत है फ़कत, ये समर वेकेशन आ रही है इसी को टारगेट बनाते हुए 2 महीने की मेहनत में फ़कत फारसी सीखी जा सकती है। आमोज़गार फारसी नाम की किताब है, 40 चैप्टर हैं, रोज़ाना एक चैप्टर करें, बाकी 20 दिन में उसको रिवाइज़ करें, आप फारसी इतनी करीब है ये उर्दू से कि जब आप फारसी सीखेंगी तो आपको लगेगा ये ज़बान तो मुझे पहले से आती है। आमोज़गार फारसी, हुजूर अहमद अली, हुजूर अहमद अली पाकिस्तान के राइटर और लाजवाब किताब है, बहुत मुख्तसर सी और बहुत ही सादा किताब। तो कोशिश करें इंशाल्लाह, अगर ना भी फ़र्ज़ कर लें अरबी नहीं भी समझ में आ रही है, बहरहाल दुआएं कुमैल आप लोग पढ़ते होंगे, दीगर दुआएं भी आप पढ़ते होंगे, तो क्या मतलब क्या उनको ना समझ में आने की वजह से उनको हम तर्क कर दें। हुजूर अहमद अली मुतबादल तरफरी, देखें कोशिश करें अगर आप टीवी से मुकम्मल तौर पे जान छुड़ाना चाहती हैं तो डीवीडी प्लेयर ख़रीद लें, और इतना ये महंगा भी नहीं है। डीवीडी प्लेयर जो है वो लोकल 2500 का और इम्पोर्टेड 4000 का मिल जाएगा, इतनी बड़ी कीमत नहीं है। इसका फ़ायदा ये है कि जो ईरान में मासूमीन और अम्बिया पे जो मूवीज़ बन रही हैं वो डीवीडी की सूरत में उसको आप टीवी पे देख सकती हैं। रोज़ाना अगर आप कोई मूवी देखती हैं आप आधे घंटे एक घंटे, जिसमें तमाम घर वाले बैठे हुए हैं, तो उससे आप लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। जैसे आपने कहा कि हमारे घर में ये ईरानी और अरबी चैनल नहीं आते, ठीक है नहीं आते, कोई मसला नहीं है, आप केबल नहीं लगा सकती, डिश नहीं लगा सकती, वरना 10,000 की एक डिश आती है जिसमें ईरानी और अरबी चैनल आ सकते हैं। चलें वो अगर महंगी है तो 2500 का डीवीडी प्लेयर आप ले लें, उसमें कराची में इतनी मूवीज़ जो हैं वो उर्दू में दस्तियाब हैं, उनको आप रोज़ाना एक घंटा आधा घंटा देखें, आपके ईमान में भी इजाफा होगा, मालूमात में भी इजाफा होगा। ख़ुद तमाम घर वाले बच्चों से लेके बड़े, ख़वातीन से लेके मर्द एक साथ बैठ के वो मूवी देख सकते हैं। इसमें कमाल ये है, मैंने टीवी पे कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है जिसको सब बैठ के देख सकें। खबरें बड़ों को देखनी होती हैं, कार्टून बच्चों को देखना है, ड्रामे ख़वातीन को देखना है, मौसीकी के प्रोग्राम नौजवानों को देखने हैं, वगैरह वगैरह।
लेकिन माशाल्लाह जो इस्लामी तालीमात पर मबनी फिल्में हैं डीवीडी प्लेयर में, अगर आप लोगों के पास लोकल केबल नेटवर्क मौजूद हैं, इस्लामी केबल्स नेटवर्क, तो उस पर भी दिखाई जाती हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम की मसलन आजकल जो है वो मूवी दिखाई जा रही है रोज़ाना एक घंटा, मतलब डीवीडी प्लेयर में अगर आप उसको आप ले लें तो रोज़ाना आधा एक घंटा। शुरू में थोड़ी सी तकलीफ़ होगी, टेस्ट ट्यूनअप होने में टाइम लगेगा, लेकिन जब आपका टेस्ट ट्यूनअप हो जाएगा तो लोग घर वाले आपसे ज़िद करेंगे हमें यही लगाओ, हमें टीवी नहीं देखना। आठवां अहम जो कदम है वो है इज्तिमाई तौर पे टीवी देखने की कोशिश करें, अकेले में ना देखें और ना किसी को देखने दें। अगर कोई अकेले में टीवी देख रहा है तो कोशिश करें उसके साथ बैठ जाएं, सिलाई कढ़ाई का काम करने के बहाने, चावल चुनने के बहाने या कोई भी काम करने के बहाने बच्चों के साथ बैठ के, लोगों के साथ बैठ के देखिए वो देख क्या रहे, और कनखियों से तिरछी आँखों से टीवी को बार बार देखते रहें कि टीवी पर क्या दिखाया जा रहा है। अगर कोई ऐसी वैसी चीज़ आ रही है तो फ़ौरन अपने बच्चे को, अपने घर वालों को कहें कि बेटा म्यूट करो, म्यूज़िक आ रही है, चैनल चेंज करो। यकीन कीजिए टीवी से ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ जो है वो टीवी का रिमोट हो गया है, कि अगर आपने चंद सेकंड की देर कर दी तो वो मंज़र आएगा और हमेशा के लिए आपके जहन पर नहीं, आपके बच्चों और छोटे जहन रखने वाले लोगों के दिलो दिमाग में छा जाएगा, वो उम्र भर उस मंज़र को नहीं भूलेंगे, उसकी तफसीर और ताबीर वो आपसे नहीं पूछेंगे, स्कूल जाके अपने बड़े लड़कों से पूछेंगे और फिर बिगड़ेंगे। तो रिमोट कंट्रोल एक तरह का पिस्टल, एक गन बन चुकी है जो उस शख्स के हाथ में होना चाहिए जो आकिल व बालिग हो। बालिग कहना काफ़ी था, आकिल ज़रूरी नहीं था, लेकिन आजकल माशाल्लाह कुछ बालिग ऐसे हैं, दादा दादी नाना नानी, कि वो समझते हैं कि हम फरिश्ते हैं तो शायद घर वाले भी फरिश्ते होंगे, तो हर किस्म का प्रोग्राम देख लेते हैं कि भाई अब हमारी बिगड़ने की उम्र क्या रही। लेकिन बिगड़ने वाली नस्ल आपके घर में परवान चढ़ रही है। लेकिन माशाल्लाह इसी कराची में ऐसे घराने भी मौजूद हैं कि जिनके बच्चों को ऑर्डर नहीं है, अलाउड नहीं है, इजाज़त नहीं है कि वो टीवी का चैनल अपनी मर्ज़ी से चेंज करें। अगर उनको टीवी का चैनल अपनी मर्ज़ी से चेंज करना होता है तो वो कमरे में जाकर अम्मी से इजाज़त लेते हैं कि अम्मी मैंने कार्टून नेटवर्क पर अपना प्रोग्राम देख लिया, अब मैं स्पोर्ट्स चैनल लगा लूँ। अम्मी कहती है ठीक है लगा लूँ, फिर वो कमरे में वापस जाते हैं और उस चैनल को लगाते हैं। तो अपने बच्चों की ऐसी तरबियत कीजिए, अगर आपके पास टाइम नहीं है 24 घंटे, 2 घंटे, 1 घंटा बच्चों के साथ टीवी देखने का, इतना ट्रेंड कीजिए कि बच्चा चैनल चेंज करे तो आपसे आके पूछे कि मैं ये चैनल चेंज कर लूँ या नहीं, या ख़ुद उसको इतना कंट्रोल अपनी उंगलियों पर और अपने दिलो दिमाग पर कि उसको मालूम हो कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। नवा अहम मरहला कि टीवी, जैसे कहते हैं ना कि एक हो पर नेक हो, तो टीवी एक ही होना चाहिए, दो दो तीन तीन टीवी नहीं होनी चाहिए। हर कमरे में हर शख्स का टीवी जहर कातिल है। कोशिश करें ऐसी जगह टीवी हो जहाँ पर लोगों का गुजर बसर हो, किचन, कॉमन या दरवाजे के साथ, बहरहाल तमाम लोगों की अप्रोच में हो। ये जो कॉन्सेप्ट है, स्टेटस सिंबल है कि बच्चे का अलग, माँ का अलग, अब्बू का अलग, ये गलत है, ये बुराइयों की तरफ ले जाता है। आहिस्ता आहिस्ता आदमी इतना ज़्यादा उसमें मुलव्वस हो जाता है कि लोगों की, घर वालों की उसको फिक्र ही नहीं होती। दसवां अहम कदम ये है कि औकात प्रोग्रामात नोट कर लें बाकायदा कैलेंडर पर, नोटबुक में, लोगों को बताएँ, ख़ुद भी याद रखें। बाज़ अवक़ात बहुत अहम फिल्म, बहुत अहम प्रोग्राम आपके जहन से निकल जाता है, इस्लामी फिल्म है, दस्तावेज़ी फिल्म है, मुकामी कोई डॉक्यूमेंट्री है, कोई टॉक शो है, लोगों को भी बताएं और ख़ुद भी याद रखें। किसी आलिम आलिमा की मजलिस आ रही है, बहुत मशहूर आलिम आलिमा है, मालूमाती बातें गुफ्तगू करती हैं, करता है, उसको याद रखें, लोगों को बताएं। कई मरतबा ऐसा होता है कि सादिक साहब आते हैं और चले जाते हैं, लोगों को पता ही नहीं चलता किस जगह उन्होंने मजलिस पढ़ी या उनकी मजलिस कब किस चैनल पर आकर लोगों ने मिस कर दी और लोगों को पता भी नहीं चला। ग्यारहवां कदम, अहम कदम जो हमें अंदेशा है आप जाके आज करेंगे कि घर जाते ही पर्स को, अपने बैग को रखने से पहले डंडा लेके टीवी की स्क्रीन तोड़ देंगे कि टीवी जो है वो गलत है, हराम है, आज हमें बताया गया है, या जाके टीवी का बटन तोड़ देंगे या रिमोट कंट्रोल को डस्टबिन में फेंक देंगे कि बस आज से टीवी नहीं बल्कि हमारी बात चलेगी। तो याद रखें पहले खुद तब्दील हुई है, उस मुर्गे की तरह ना बनिए कि लोगों को तो नमाज के लिए जगाता है लेकिन खुद नमाज नहीं पढ़ता। आखिरी और अहम बात हम इस, हाँ कोई मसला नहीं, नहीं नहीं बस ये ख़त्म हो गया मरहला आपका। आखिरी जो मरहला था वो ये कि आपको अपने अंदर बतदरीज तब्दीली करनी है।
आज ही से जाकर आप तमाम चीज़ें जो है मौतल मौकूफ़ कर दें, यह मुनासिब नहीं। आहिस्ता आहिस्ता अपने टी वी के अवकात को कम कीजिए और अपने रवैये से ये बतलाइए कि ये मैं ख़ुद अपनी ज़िंदगी में जारी व सारी कर रही हूँ ये नज़रिया ये अमल, और फिर आपको इस बात की मैं दावत दूँगी। और सबसे अहम और आखिरी बात कि याद रखिए, मदरसे में आने वाले लोग बहुत अहम लोग हैं, लोग आपको रहनुमा की हैसियत से देखते हैं, आपके हर हर अमल पर उनकी निगाह होती है। अगर आपने कोई गलत कदम उठाया, अपनी सिमत को तब्दील किया, तो आपके पीछे आने वाले तमाम लोग आपके पीछे चल देंगे और उनके क़िबले की तमाम ज़िम्मेदारी आप पर होगी। तो जो भी तब्दीली लानी है वो आपको बतदरीज लानी है, और तब्दीली लाने के बाद आपको फूंक फूंक के कदम रखना है। ये तमाम तर गुफ्तगू थी, ये 12 एहतियातें 12 कदम जो हमने आपके सामने पेश किए, यानी 12वीं तब्दीली और आखिरी तब्दीली ये है कि बतदरीज तब्दीली हो, यकसर तब्दीली ना हो। आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को तब्दील कीजिए, फिर घर वालों को तब्दील कीजिए, और अगर आप तब्दील हो गए तो लोग भी तब्दील हो जाएंगे। अगर ये तब्दीली मनफी है तो लोगों में मनफी असरात रुनुमा होंगे, ज़िम्मेदार आप होंगे। अगर मस्बत है तो लोगों में अच्छी सिफात जड़ पकड़ेंगी और तमाम सवाब में आप भी शरीक होंगे। ये तमाम गुफ्तगू टीवी और इस्लाम, इस्लाम और मीडिया के हवाले से तमाम हुई। इस मौजू से मुतल अगर किसी के जहन में कोई सवाल है तो वो पूछ सकता है।